أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيها الذين آمنوا، أيمان واليو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شعور کو بیدار کرنا سوتوں کو جگانے سے زیادہ اہم بھی ہے اور مشکل بھی ہے. قرآن پاک کے یہ مقامات جو ہمیں بار بار یہ شعور دیتے ہیں کہ تم کوئی عام لوگ نہیں ہو، تم بڑے خاص ہو، یو آر ویری اسپیشل، اور ہم اس کو جانتے ہی نہیں. اور ماشاء اللہ آپ یہاں موجود ہیں، دورہ قرآن پورا ہونے کے بعد بھی، سحور سیشنز لینے کے بعد بھی. کتنی بڑی اللہ نے آپ پہ رحمت کی، کتنا اللہ کا بڑا احسان ہے آپ کے اور میرے اوپر. کبھی ایک سیکنڈ کے لیے سوچئے کہ یہ پڑھنا پڑھانا نہ ہوتا، یہ علم کا سفر نہ ہوتا ہماری زندگی میں، تو ہم کیا ہوتے؟ ہمیں اپنی ویلیو سمجھ آ جاتی. ویسے یاد رکھیے کہ علم سے تعلق کے بعد جو تھوڑی سی بھی عزت ملتی ہے، یا بہت ساری عزت بھی ملتی ہے نا، یہ اس علم کو مل رہی ہوتی ہے، یا اس اللہ کے نام کو مل رہی ہوتی ہے. اور ہمیں ایک غلطی لگ جاتی ہے کہ یہ مجھے مل رہی ہے. وہ ساری عزت، وہ سارے گفٹس، وہ ساری محبتیں، وہ سارے پھول اللہ کے رستے میں نچھاور کر دے انسان جب اس کو یہ یقین آ جائے کہ یہ میرا تو ہے ہی نہیں. کوئی آپ کو کوئی چیز دے کسی کے لیے یا کسی کی وجہ سے، اور آپ اس کو اپنے پاس رکھ لیتے ہیں. تو سچ یہ ہے کہ اللہم اے اللہ، تو ہمارے پردے رکھ لے. چلیے، اللہ تعالیٰ آپ سے مجھ سے راضی ہو، تیار ہے؟ اتنا کچھ ہے کہ مجھے تو چاروں طرف تقوی ہی دکھ رہا ہے. تقوی تقوی، رات کو بھی تقوی تھا، سحری میں بھی، دن میں بھی، رات میں بھی. اور ہر وقت میں یہی سوچتی رہی کہ جب ہم ایمان کے پہلے تقاضے آمین باللہ پہ لبئی کہہ دیتے ہیں، ہمارا شرح صدر ہو جاتا ہے. جب ہم اس کے حق کو ادا کرنے کی گرتی پڑتی کچی پکی کوششیں شروع کرتے ہیں، تو پھر اللہ ہماری انگلی تھام لیتا ہے. تو آج ہم پڑھیں گے کہ اللہ کن کو تھامتا ہے. یہ ایمان کے کلمے پڑھنے کے بعد جو زندگی میں تبدیلیاں آتی ہیں، یہ کیا ہیں؟ بغیر کسی ڈیلے کے آئیے شعور کے ساتھ شروع کرتے ہیں. آپ جو ساتھی گھروں سے سن رہے ہیں، وہ بھی پلیز اپنی جگہوں پہ بیٹھ کر سنیں، اور یہاں والے بھی چھوڑ دیجئے. سب کام تو ہوتے ہی رہیں گے، جو نصیب میں ہوگا وہ مل جائے گا. لیکن یہ اللہ کے کلام کی یہ پکاریں، یہ ہمارے دل کی زمین کے اوپر جب پڑھیں تو لبیک اللہم لبیک ہے. جیسے ہمارے سلف صالحین، یعنی جو انسیسٹرز تھے، جو اولڈ سکالرز تھے، یعنی جو موسٹ کلوز ٹو دی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے تھے، تو وہ اکثر یا ایھا الذین آمنو کی آیتوں پہ کہتے تھے جی اللہ جی، نام، آئی ایم ہیئر، لبیک، میں یہاں موجود ہوں. اور اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے ایسے ہی لوگوں میں رکھے. چلیے اپنے اور آپ کے شعور کے لیے خطبہ پڑھوں گی. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. یا ایھا الذین آمنو، اس سیریز کا آج ڈے ٹو ہے. اور پچھلے سیشن میں ہم نے پہلا تقاضا دیکھا تھا یا ایھا الذین آمنو کا، اور وہ کیا تھا؟ آمنو باللہ، آمنو باللہ. اور مجھے امید ہے کہ ری کیپس کے دوران آپ ان چیزوں کو جو سمجھ لیتے ہیں، تو یہ یقیناً آپ کو اگلے دن کے اگلے سبق کو سننے کے لیے تیار کر دیتے ہیں. اور بات بھی یہی ہے، جتنا زیادہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں جانتے جائیں گے، اتنا آپ کے اندر شرح صدر بڑھتا رہے گا. خود سے پوچھیے، یا ایھا الذین آمنو کی آیت جو میں نے کل پڑھی یا پچھلے سیشن میں پڑھی، کوئی جب بھی یہ کورس کرے گا تو پچھلے سیشن سے اگلے سیشن کے بیچ میں جو بھی وقت گزرا، کیا میں نے اس تقاضے کو پورا کرنے کی کوشش کی؟ کیا یہ آیتیں میں نے مکہ یا مدینہ کے لوگوں کے لیے رکھ چھوڑی، عبداللہ بن ابئی یا اس کے ساتھیوں کے لیے چھوڑ دیں، یا پھر ان کو میں نے اپنے لیے بھی لیا؟ کیونکہ جتنا زیادہ میں اور آپ اپنے لیے لیتے ہیں، اتنا زیادہ ہمیں یہ باتیں سمجھ بھی آتی ہیں. تو جب آپ اور میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے تعلق کو جوڑتے ہوئے ان آیات کو سمجھتے ہیں، ان کو پڑھتے ہیں، ان کو سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہ تو انداز ہی بڑا خوبصورت ہوتا ہے.
किसी को भी कुछ कह देना, सुना देना ये बहुत आसान है, लेकिन अपने आप को कहना, अपने आप को सुनाना बहुत मुश्किल है। तो आज आपको लेके चलूंगी डे टू पे, जो हमारा टॉपिक है, थोड़ा सा उसका इंट्रो दे देती हूँ कि आज हम या अय्युहल्लज़ीन आमनू से शुरू होने वाली वो आयात करेंगे जिसमें तकवा का तज़किरा है, जिसमें अल्लाह ताला आपको मुझे तकवा इख्तियार करने की दावत देते हैं। पिछले टॉपिक के अंडर 3 आयात थी, आपने मैंने देखी, सभी को याद है कि मैं बोल दूँ, मेरा दिल तो चाह रहा है मैं ही बोल दूँ, आमिनु बिल्ला, अल्लाह पे ईमान ले आओ। पहला टेस्ट ही क्या था कि पहले अपने रिवाजी दीन को शौरी दीन में बदलो, अपने लीगल रिलीजन को तुम्हारे अपने स्पिरिचुअल रिलीजन में बदलो। फिर दूसरा तकाजा क्या था उसका, कल विला वल बरा, जब तक बाप और भाई से ज्यादा अल्लाह और उस अल्लाह का दीन प्यारा ना हो, ईमान की मिठास नहीं आती। और तीसरी, फिर हमने एक तिजारत देखी थी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन नार। तो क्या पता चला कि 3 आयतों में अल्लाह ताला ने आपसे मेरे से ये सारी बातें कह सुनकर बताकर अब आज हम लेंगे तकवा को। और आपको अभी से बता दूं, तकवा के अंडर हमारे जो टॉपिक आएंगे सिर्फ खुलासा है उन लोगों के लिए जो ये डिसाइड करें कि मैं आज का ये सेशन सुनूं कि ना सुनूं, और आज की इस वीडियो या ऑडियो को बंद कर दूं या आगे लूं। तो आज हम जिस पे सबसे ज्यादा बात करेंगे वो क्या है कि अल्लाह से डरो जैसा कि उससे डरने का हक है, सच्चाई और इंसाफ पर कायम रहो, ये दूसरा तकाजा है, अल्लाह की नेमतें याद करो, ये तीसरा तकाजा है, ये सारे तकवा के ही तकाजे हैं, और अल्लाह की जनाब में वसीला तैयार करो यानी उसके कुर्ब का जरिया तलाश करो, खुदा तरसी इख्तियार करो, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, अल्लाह ताला को कसरत से याद करो, अल्लाह से डरो और ठीक ठीक बात किया करो, और अल्लाह से डरो और रसूल पर ईमान लाओ। गोया के ईमान के अंदर 3 आयतें और तकवा के अंदर 9 आयतें। आज हम कल की निस्बत 3 गुना ज्यादा कुरान का हिस्सा समझने वाले हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू की ये पुकारें कुछ छोटी पुकारें नहीं है, आपका मेरा रब हमसे मोहब्बत करता है और वो हमें उसकी दावत देता है जिसके बारे में हम में से बहुत सारे लोग बहुत कम जानते हैं। तो आज जो बात आपके मेरे दिल दिमाग पे रासिख हो जाए वो क्या है, तकवा, तकवा और तकवा। तो तकवा क्या होता है? तकवा दिल में पैदा होने वाली एक कैफियत का नाम है जिसमें अल्लाह से खौफ भी है और मोहब्बत भी है, और खौफ गुनाह से रोकता है और मोहब्बत नेकियां करवाती है। कितनी प्यारी बात आपने सीख ली है, आपको अंदाजा हुआ है? तकवा क्या है कि एक इंसान अल्लाह से इतनी मोहब्बत करे कि और उस मोहब्बत की वजह से भाग भाग के नेकियां करें। याद रखिए लोगों के मुख्तलिफ मिजाज होते हैं, आप अपने बच्चों पर रख के सोचिएगा, बच्चों की इसलिए बात जरूर होती है कि बच्चे ही तो हैं जो हमें बचपन से मिले, छोटे छोटे मिले और हमने उनको स्टडी किया, शौहर बेचारे तो कुछ ना कुछ बन चुके होते हैं फिर ही मिलते हैं, अक्सर भाई बहनों के भी चूंकि हम एज फैले ही होते हैं, या वो साल 2 साल बड़े या हम बड़े, हम उनको ऑब्जर्व नहीं कर सकते। आपके मेरे बच्चे एक बिल्कुल कोरे कागज की तरह आपके मेरे हाथ में दे दिए जाते हैं और उन सब को फिर हमने ट्रिम करना होता है, हमने उनको बेहतरीन तरीके से आगे लेकर चलना होता है। तो आपके 4 बच्चे हैं अगर बिलफर्ज, तो चारों फर्क नहीं है, हर बच्चे का मिजाज दूसरे से फर्क नहीं है, कुछ चीजें इंसेस्ट्रली एक हो सकती हैं लेकिन हर चीज एक जैसी नहीं भी होती। तो कुछ लोग मोहब्बत की जुबान समझते हैं, आप नहीं कहते ये बच्चे, इसको गुस्सा नहीं करना ये और चिढ़ेगा, इवन छोटे बच्चों में आपको ये फीलिंग आती है कि नहीं, मैं गलत तो नहीं कह रही? और कोई गुस्से के बगैर समझते नहीं, सर पे ही चढ़ाई जा रहा है, सर अम्मी है ही बड़ी नाइस, अम्मी अम्मी, फिर एकदम जब आप उनको एक जोर की डांट देंगे तो चिपक के बैठ जाते हैं ना। तो इंसानों के मिजाज में 2 रवैये होते हैं, कुछ प्यार से मानते हैं कुछ गुस्से से मानते हैं, तकवा इन दोनों चीजों के जमा करने का नाम है।
دل میں پیدا ہونے لی وہ کیفیت جس میں اللہ کا خوف بھی ہو. آپ بے خوف نہیں رہ سکتے اللہ تعالیٰ سے, آپ یہ نہیں کہہ سکتے سو کے وہ تو اللہ ہی ہے نا, اور آپ صرف محبت بھی نہیں کر سکتے کہ اللہ محبت ہے سو کے میں جو بھی کر لوں گی, میں تو اللہ کی بڑی لاڈلی اور چہیتی ہوں. اور جس دل میں یہ تقویٰ آ جاتا ہے نا, پھر وہ بھاگ بھاگ کے کبھی رغبن اور کبھی کبھی رہبن کی کیفیت میں, رغبت کے ساتھ اور کبھی راہب یعنی خوف کے ساتھ نیکیاں کرتا. اور یہ بہت بڑا ٹاپک ہے جس میں آج جو ممکن ہوا میں آپ کو دے سکی دوں گی. یہ ایک سمندر کو چھوٹے سے ایک مضمون میں لینے کا نام ہے, کیونکہ آج ہمارا مسئلہ بھی تو یہی ہے نا, کیا کریں سمجھ نہیں آتا, بہت مشکل ہے. ٹو مچ ڈیمانڈنگ دین, ہائے میں کیا کروں, ہائے میں کیا کروں, کیسے کیا کچھ یہ وہ. اور اسی طرح سے ہم کچھ اپنے گناہ اپنے خاندان کے نام پہ, کیا کروں ہمارے تو خاندان میں یہی ہوتا ہے, کچھ ہم اپنے شوہر کے نام پہ, کچھ سسرال کے نام پہ ڈالتے ہیں, پھر ذرا بچے بڑے ہونے لگتے ہیں تو کچھ گناہ ہم بچوں کے خانے میں ڈال کر خود کو صاف ستھرے پاک صاف لے کر بیٹھے رہتے ہیں. آپ میں سے جس کو بھی آج مناجات انبیاء کا سیشن ون جو سننے کا موقع ملا, تو وہ میری بات زیادہ سمجھیں گے کہ آدمیت اور ابلیسیت, انسانیت اور ابلیسیت یا شیطانیت میں یہی فرق ہے کہ آدم نے کیا کہا, ربنا ظلمنا انفسنا, اور اس کے برعکس ابلیس نے کیا کہا, وبیما اغویتنی, کیوں کیا تو نے مجھے کیوں حکم دیا, پھر میں مانا پھر نہیں مانا تو گناہگار ہوا. آج بھی لوگوں میں اس کے دو ہی رویے ہیں, اللہ نے اتنی مشکل شریعت کیوں دی ہے, نہیں مانی جاتی ہم سے, دیتا ہاں اللہ ذرا حکم, شراب پیو, موج کرو, بے مستی کرو, موجے کرو, پھر دیکھنا ہم کتنے پکے سچے مسلمان ہوتے. بالکل اسی طرح سے کچھ لوگ اس کے اپوزٹ بھی ہوتے ہیں. تو یہ تقوی والا ہی عزت والا ہے. اگلی بات نوٹ کریں, تقوی آپ کو عزت دینے والی چیز ہے. چلیے ذرا سا اپنے معاشرے میں ایک تھوڑی سی جھانک جھانک کر دیکھیے, ہمارے یہاں عزت کا معیار کیا ہے؟ دولت, کپڑے, گاڑی, بنگلہ, پیسہ, بڑے بڑے مواقع جو زندگی میں آئے ان سے لے کر چھوٹے چھوٹے مواقع پہ خوب فلانٹ کرنا. یعنی ہم تادیس نعمت سے زیادہ جلانے کے لیے پہنتے ہیں, دکھانے کے لیے پہنتے ہیں. ہم کھلاتے ہیں, ایک شادی کا تذکرہ پڑ رہی تھی, 2500 2500 میلز آفر کیے گئے اس پوری شادی کے رسومات کے دوران. اب وہ کتنے دن کی شادی ہوگی, اس میں کتنی قسم کے میلز ہوں گے, یہ آپ اور میں خود سوچ سکتے ہیں. تو یہ سارا کیا ہے عزت پانے کے لیے. لکھیے, آج انسانیت عزت پانے کے لیے الٹے کپڑے پہننے کو تیار ہے. اپنے کپڑے گھٹنوں سے پھاڑ لیے, وہ پھٹی ہوئی پینٹ جو کسی دور میں کوئی پہن کے گھر سے باہر نہ نکلے کہ لوگ اس کو فقیر سمجھ کر شاید کوئی اپنی اتری ہوئی نہ دے دیں چیز, آج فیشن کے نام پہ انسانیت نے پہنی. اپنے بالوں کو کیا سات رنگوں کا رنگ لیا, صرف یہ کہ مجھے دیکھو, میری طرف, میں. اس کے برعکس آج آپ اگر یہ بات میری سمجھ گئے اور میں آپ کو سمجھا گئی, تو ہم سب کو شکر کا سجدہ کرنا چاہیے. آج آپ اس تقوی کے موضوع کو سن کر اپنے آپ کو آزاد فیل کریں گے. یو ول بی بالکل, جس کو آپ کہہ سکتے ہیں نا کہ حریت میں ہی مزہ. یہ غلامی ہے دنیا کی, لوگوں کو دکھانا ہے, لوگ کیا کہیں گے, لوگ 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 لوگ, یہ والی باتیں, وہ والی باتیں. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تقوی اختیار کرو, اور جب آپ تقوی کی باتیں کرتے ہیں تو پھر آپ کو یہ بات سمجھ آ جاتی ہے کہ تقوی کیا ہوتا ہے. تو تقوی کو سمجھنے کے لیے ہم سب کو انشاءاللہ ایک بات لینی ہے. میں آیت پہ جانے سے پہلے آپ کی ذرا سی, وہ کہتے ہیں نا کہ وہ گراؤنڈ بریک ہی کیا کہتے ہیں اس کو, بنیادیں کھودنے کو کیا کہتے ہیں, دل کو سو دیکھو پریپئر کرنا دل چاہیے. نرم کرنا, تو اس کو کیا کہتے ہیں ایسے, بریک, گراؤنڈ بریکنگ, یا میں نے سنا ہوا نا یہ لفظ, اسی لیے میں بھی تھوڑا سا امریکن ہونا چاہ رہی ہوں. ہاں, تو یہ ساری باتیں گراؤنڈ بریکنگ ہے, کیونکہ قرآن سے آج کھلنے سے پہلے لکھیے, تقویٰ کس کو کہتے ہیں, تقویٰ کی تعریف کیا ہے. اور آپ حیران ہو جائیں گے کہ تقویٰ وہ ہے جو آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا. آپ نے بہت کچھ سنا ہوگا, بتائیے ذرا, ویسے آپ سے پوچھ, ابھی نہ کوئی دیکھے, سامنے نہیں دیکھیں گے آپ لوگ, ابھی مجھے بتائیے کہ تقویٰ کیا ہے. یعنی بچپن سے سنتے آئے نا,
मुझे अपनी नानी का लफ्ज़ याद आता है, वो जो लफ्जी तर्जमा पढ़ती थी ना, जिसको जिस कुरान से, वो शाह रफीउद्दीन साहब का लफ्जी तर्जमा था, तो उसको क्या कहते थे, तकवा का नाम क्या था, परहेजकारी भी एक और भी था, अल्लाह का खौफ। और जी आप भी कोशिश कीजिए ऐसे ही कोई बुराइयों से रुकना, हर हाल में ये सोचना, हर काम करते हुए कि अल्लाह मुझे देख रहा है। हर काम करते वक्त ये सोचना कि अल्लाह इज वॉचिंग मी, अल्लाह मुझे देख रहा है। जी ठीक है, आप क्या कहती हैं? हिफ्ज़ नफ्स नम्मा योसिम, शाबाश। ये आज भी मैं आपको रिपीट कराना था, आपने बता दिया, यानी अपने नफ्स को हर उस चीज से रोक लेना जो नफ्स को गुनाहगार कर दे। आंखों का तकवा, आंखों को गुनाह वाली चीजों से, अल्लाह की नाफरमानी वाली चीजों से रोकना। कानों का तकवा, गलत चीजों से सुनने से रुकना। जुबान का तकवा, उससे सुनना, बिल्कुल ठीक है। और ये तो आप बहुत अच्छी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं ना। मुझे जो तकवा की बचपन से जहन में बैठा हुआ था ना, वो एक खौफनाक चीज लगती थी कि तकवा आना मेरी जिंदगी में मुश्किल चीज है। मैं अपनी जिंदगी खौफनाक को बोरिंग नहीं करना चाहती थी। यानी सांप की तरह का लगता है, बिच्छू है जो काट ना जाए। हाय मुत्तकी, कोई आपको कहीं जाए आप पर आपको कोई कहे आज तो बड़ी मुत्तकिया लग रही है, तो आप कहेंगे शायद मैंने इसका कुछ ज्यादा खींच के ले लिया, शायद कुछ मेरा हाल हो लिया, थोड़ा सा कोई डाउन ग्रेडेड है ना। और ये सारा कुछ समझने से पहले आपको सिर्फ दो लफ्ज दूंगी अरबी जुबान में, जब कोई, क्योंकि देखिए हर चीज का ना एक डिक्शनरी मीनिंग होता है, मैं भी तो डिक्शनरी दे रही हूँ, ये जो आपने बताया ना सारे, ये आपने इस्लामिक बताए, यानी इस्लामिक टर्मिनोलॉजी तकवा की ये है, लेकिन डिक्शनरी लुगवी कहते हैं इसको, लुगा, और कोई भी लुगत में से पढ़ सकता है, वो तो मैं आप तो ही नहीं है ना, कोई नॉन मुस्लिम पढ़ सकता है, कोई जीव पढ़ सकता है, कोई क्रिश्चियन। डिक्शनरी तो हर जुबान की एक ही होती है ना, अगर आप जाकर डिक्शनरी को खोलें तो आपको तकवा की जो तारीफ मिलेगी वो कम कलामी, कम कलामी, कम बोलना। अरबी जुबान में इसका एक मुश्किल सा लफ्ज बोलने लगी हूँ, लिखिए पहले, खुद कोशिश किया करें, स्लाइड्स को मत देखें, ये तो एक सिर्फ आपको फोकस रखने का टूल है। जो आपके अपने हाथों के नोट्स हैं ना, ये बड़े कीमती हैं, आगे इनकी नोट्स की एक मिसाल भी देने वाली हूँ आज के सबक में आपको। तो तकवा कहते हैं कम कलामी को, तकवा वाला कम बोलता है। अरबी जुबान में एक मिसल मशहूर है, अत्तकीयु मुलज्जम। अब आप मेरे मुंह हाथ को देखिए, मुलज्जम, ये मैं अपने दोनों घर वालों को बता रही हूँ जो इधर नहीं है, मैं अपने ये दोनों एक नाखून और यानी सॉरी थंब और इसको पकड़ू, आपको दिख रहा होगा मैं बड़ी ऑकवर्ड भी लग रही थी, यानी अपने थंब और अपनी शहादा की उंगली के बीच में अपने दोनों होंठों को दबा ले, ये है मुलज्जम, लुगाम पहना हुआ, नुकेल। घोड़े के मुंह में आपने एक नुकेल देखी होगी, उसके नथनों के अंदर से एक रॉड सी गुजारी जाती है और फिर उसके साथ उसको एक लंबी सी रस्सी से बांध दिया जाता है, तो मुत्तकी शख्स के मुंह में गोया के लुगाम लगी होती है, वो बहुत नहीं बोलता, भड़बड़ कर नहीं बोलता। अल्लाह का खौफ गुना और बंदे के दरमियान आ जाए, ये तकवा है। आप जितना ज्यादा इस तकवा को महसूस करते जाएंगे ना, आपको चुप लग जाएगी। अब मैं आपको एक अरबी की तारीफ देने लगी हूँ, जो कम से कम मैंने 10-12 तारीफों में से ढूंढी है, और आपको एक हिंट दे दूं, कहीं जिंदगी में मौका मिला ना, तो एक लेक्चर आज से फ्यू इयर्स पहले, रमजान से पहले के लेक्चर्स में आया था, रमजान और तकवा, और मुझे आज भी उसकी सीडी का वो कवर, लाइट ब्लू कलर का, और उस पे लिखा था, पानी की तरह बटी थी वो सीडी, और हमारे दावा लेक्चर्स में या वो जो दावा सीडीज होती थी उसमें कई काफी अरसे तक तो वेबसाइट पे थी, अभी भी कहीं ना कहीं छुपी होगी, होगी तो सही। उसमें 7 या 8 अरेबिक तफसी, अरेबिक तारीफें थी, आज उसमें से सिर्फ एक देने लगी हूँ, आपको अरबी सामने दिखेगी मत लिखिए। आप इस अरबी के बीच में छुपे हुए जो लफ्ज है मेरी जुबान से सुनकर अरबी के लीजिए, अत्तकवा, तकवा ये है, हिया के वो, पहले कुल के पूरा पहले पढ़ दूँ, इसमें रिदम बड़ा प्यारा है, अत्तकवा हियल खौफु मिनल जलील वल अमलु बित्तंजील वल कनातु बिल कलील वल इस्तेदादु लियौमिर रहील। अल्लाह अकबर कबीरा, क्या खूबसूरत कलाम है। इसका तर्जुमा मैं बोलूंगी, आप लिखेंगे, तकवा है अल जलील का खौफ,
और अल जलील कौन है? अल्लाह सुबहाना ताला के 99+ नेम्स में से एक नाम। तकवा है सबसे बड़े जलाल वाली हस्ती, सबसे ज्यादा जलाल वाली हस्ती का खौफ। वल अमलू बे तंजील, और उस तंजील पे अमल, यानी नज़ल युनज़िलु तंजील। तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, वो ज़ात, व तबारक अल्लाहु अस्मुल खाल अस व तबारक अल्लाहु अहसनुल खालिकीन। तंजील से मुराद यहाँ कुरान है और हदीस है, यानी जो अल्लाह ने नाजिल किया। और तंजील क्यों का? थोड़ा थोड़ा करके तकरीबन 23 साल में जो उतारा उस पे अमल। तीसरी चीज़, वल कनातु बिल कलील, थोड़े पे मुतमईन हो जाना। कनात तो उर्दू में भी हम बोलते हैं, वही लफ्ज़ है, सब अपने आप को रिलैक्स कर लेना, हाँ, थोड़े पे भी राजी रहना। और चौथी चीज़ तो कुर्बान जाने वाली है, वल इस्तेदादु लियौमिर रहील, कूच के दिन के लिए तैयारी करना। और वो कौन सा है? कुल्लु नफ्सिन जायकतुल मौत। जिस दिन मैंने यहाँ से जाना है ना, उस दिन के लिए मुझे आज ही कुछ तैयार कर लेना चाहिए। जिंदगी में, दुनिया में तो हमें ये बात इतनी समझ आती है कि टिकट बुक होने से ही हमारा दिमाग उस जगह से आउट हो जाता है, चाहे अभी बीच में 2-3 महीने भी हो। बाहर के मुल्कों से आने जाने वाले, हम सभी जानते हैं कि टिकट का जितनी जल्दी करा ले उतनी मुनासिब मिल जाती है। हज का सफर क्यों ना हो, माँ बाप को मिलने जाने का, भाई बहनों से मिलने का क्यों ना हो, और कुछ भी तैयारी की जरूरत ना हो, इसके बावजूद भी अमूमन लोग क्या करते हैं? सबको पता है कि वो जहनी तौर पे आउट हो जाते हैं, हमारा दिमाग उधर चल रहा होता है। लोग इधर वाले आपसे इधर के तकाजे कर रहे होते हैं और आप उधर की तरफ घुसे होते हैं। तो क्या पता चला कि जब एक बंदा अल्लाह ताला के साथ अपना मामला खूबसूरत रखता है ना, तो उसको फिर इस दुनिया से ज्यादा यहाँ से जाने की फिक्र लगती। अब आप देखें, आपने 4 चीजें ली हैं, यकीन करें आप सिर्फ एक एक्टिविटी लिख लें, आज के ही पूरे दिन में बहुत टाइम मिलेगा, रोजे हैं, रमजान में बहुत वक्त मिलता है, आप थोड़ा सा अपने आपको मैनेज करके ना इन 4ों को अलग अलग लिखें। अत्तकवा हियल खौफ मिनल जलील, फिर उसके नीचे अब आप 4-6 लाइनें छोड़ दें, फिर बाद में जाकर सोचें मुझे वाकई अल जलील का खौफ है, तो नंबर 1, ओके, 1/4 तकवा है, माशाल्लाह। फिर वल अमलु बित तंजील, क्या मैं इस कुरान को पढ़ने के साथ साथ फिर इस पे अमल करने की कोशिश करती हूँ? तो फिर आपका तकवा 50% हो गया, माशाल्लाह। कनातु बिल कलील, इस पे जरा गड़बड़, नंबर इसमें कटने हैं हम औरतों के, और अमूमन लोगों के दिलों में ये कनात की दौलत नहीं होती। दुनिया भर की दौलत आपका दिल मुतमईन नहीं करेगी जब तक आपके अंदर कनात नहीं होगी। हलमी मजीद, हलमी मजीद, कुछ और भी है तो ले आओ। बाजार से 2 चीजें ले आएंगे, एक छोड़ाएंगे थे पसंद करके, वो लेने जाएंगे तो कोई एक और आएगी, और घर में पुतलियों की तरह वही जोड़े तक नाचेंगे जो नहीं लेकर आए। और जो चीज सामने आ जाए कहते इस ओके, ये तो, और जो एक दफा गले से उतर जाए पहन ले, वो कहते छोड़े। नेमत तो वो है ना जो किसी और के पास है, अच्छा जोड़ा तो वो है जो किसी और ने देखा या किसी बुटीक में लटकता हुआ देख रहे हैं। हाँ, कनात मेरे लिए ये ठीक है, मुझे इससे ज्यादा और क्या चाहिए? आप और मैं अगर अब से लेकर, हम अपनी एवरेज एज 63 भी ले लेना, अब यहाँ से आगे आप माइनस कर लें कितने साल है, मैं पूरे शऊर से कह सकती हूँ आजकल के लाइफस्टाइल को सामने रखते हुए, अगर हम कोई एक कपड़ा भी ना खरीदें तो चलेंगे? बिल्कुल चलें। कोई अंडरगारमेंट ना खरीदें चलेंगे? कोई सॉक्स ना लें सी लेंगे? क्या होगा, फटती हैं तो सी, मैं तो सीती हूँ, फटी हुई पे एक इधर से फटी हुई एक उधर से पड़ी, मैं डबल पहन लेती हूँ भाई, एक का सुराख उधर है दूसरी का उधर है, मुझे तो कुछ नहीं होता। आप कहें तो मैं कल ला के दिखाऊँ, अभी भी नीचे रखी हुई है, मैं लेके आती हूँ अगर आप चाहें तो। क्या होता है, हमारे पास अपनी जिंदगी के आखिरी दिन तक के लिए सामान है। इज इट ट्रू और नॉट? गर्मियों के कपड़े हैं, सर्दियों के हैं, कह लीजिए कि फॉर्मल ड्रेसेस हैं, इनफॉर्मल हैं, सब कुछ है माशाल्लाह। अल्लाह अकबर, दुआ करें कि बस इन सारी दौलतों के अंदर एक दौलत ऐड हो जाए, वल कनातु बिल कलील।
मैं पूरे यकीन से कह सकती हूँ, किसी का भी नाम लेने की जरूरत नहीं, ना अपना नाम लेने की जरूरत। 10 साल से एक ही जूता, गुम ना जाए तो और बात है, चोरी हो जाए तो और बात है, सुराख हो गया तो उसके अंदर कुछ भी कर लेंगे, ये तो नहीं कि ले नहीं सकते, बट कनाथ की दौलत है। और अगर आप यहाँ वालों ने चाहिए तो मेरे पास यहाँ वो कपड़े जो शायद यहाँ से मैं वापस लेके जाऊंगी अपने हैंड कैरियर में, वो मेरे पास 10 साल से मेरे वो है। अक्सर मैं वो जब कभी वो आम पहनने वाले कपड़े धुल के आते हैं ना, वो एक ही पोटली में, फायदा से बाद में पूछिएगा कितने महीने से इनके साथ हो, क्या धोया आपने मेरा, अच्छा वही धुलते हैं कपड़े, आप मेरे वही अबाए हैं अलहम। और मैं बड़ी, जब मैं वो देखती हूँ ना तो मैं उनसे बातें कर रही, थोड़ा सा सेटिंग करती हूँ ना कभी कभी मौका, तो मैं कहती हूँ तुम मेरे साथ रहना आखिरी दम तक। वो देती भी नहीं किसी को, दिल ही नहीं करता, क्योंकि वो यूजर फ्रेंडली। हम आपको अपने पुराने रिश्तों को देते हैं किसी को, कोई मियाँ आप जितना मर्जी शौक रखे दूसरी शादी का, पुरानी बीवी छोड़ के दो नई नहीं ले आएगा, 25-25 की, 50 की छोड़ के। हम इजी फील करते हैं ना, मुझे अच्छा लगता उसमें जाऊं तो मैं कहती है तुम्हारी ये औकात है, वाकई ये मेरी औकात है, ये तो थोड़े बहुत जो एक दफा पहनती हूँ, बस एक ही दफा पहनती हूँ सिर्फ, दादी से नेमत और उसके बाद जाओ सदका करो। मैंने इस सारे सफर में जितने कपड़े पहनते हैं, आप में से जिसको जो पसंद था डायरेक्ट मेरे से बात करें, बिलीव मी। अब वो दिन आ गए हैं कि मैंने सब लौटा दे रहे हैं आपके ऊपर, रमजान का हर जोड़ा जो भी मुझे अल्लाह ने तौफीक दी वो हर दिन का सदका है। हालांकि वो जोड़े जिनके भी टांके भी नहीं खोले, 1 या 2 घंटे से ज्यादा नहीं मैं पहनती, यहाँ पहन के आती हूँ, पहन के उठते जाके नीचे जाके सबसे पहले चेंज करती हूँ, इल्ला ये कि कोई ऐसे ही पहनना हो वो भी पहनती हूँ आम वाले, जो मैं धो भी लेती हूँ, अपना समझ के नहीं पहनती, और उसको पूरी एहतियात से पहनती हूँ कि अगर ये कल कोई पहने तो उसको अच्छा लगे। मैं बहुत खुश हूँ, मेरे लिए इन सारी चीजों में सबसे कीमती वो चीज है जो मेरे काम की है। मुझे बहुत साल पहले एक बात किसी ने कही, बहुत ही अच्छी लगी, हर उम्र हर एक को शौक होता है, हमें भी था, अभी तो अल्लाह ने दिल कैसा कर दिया ये तो क्या बताऊं, एक एक लॉन के जोड़े को हम कलफ लगाते थे। अब ये आ गए ना स्टार्च आ गए, आप पाकिस्तान में जाए ना तो आपको होता है कि हमारे घरों में एक मेट सिर्फ कपड़े इस्त्री करने वाली है, और कई घरों में जहाँ बड़ी फैमिलीज है ना, एक नहीं स्विच होती है, कोई सुबह में आएगी कोई शाम में, ये मर्दों के कपड़े इस्त्री कर रही है, ये बच्चों के कर रही है, इतनी इस्त्री है आपके पास, जहाँ सेपरेबल इस्त्रियाँ आ गई हैं। 5-6 माह हो गए मुझे इधर आए, मुझे नहीं याद मैंने कभी इस्त्री किया, हालांकि इस्त्री मेरे कमरे, अभी होटल में 1 महीना पूरा रहकर आए हैं, मैंने इस्त्री खोली नहीं, जो करते थे पहन लेती हूँ, नहीं करता मेरी बला से, मैं क्यों परेशान हूँ। लेकिन मेरा एक वो वक्त था कि जब मैं कपड़े लॉन के सूट उस वक्त पाकिस्तान में हम लोग जो पहनते थे, आपको तो एक दफा पहन ले तो चुर जाता है, जैसे घर से पहन कर कहीं गए ना तो जब वहां जाकर आप निकले गाड़ी या रिक्शे में से तो चुरा मुरा, तो मैं अंदर जाके ना पहले उसको इस्त्री करती थी दोबारा। तो मेरे अपने ही घर में कोई थी तो उन्होंने मुझे देखा तो उन्होंने कहा कि बाजी ये कपड़े हमारी खिदमत के लिए हैं, आप तो इनकी खादिमा है। बस वो दिल पे बात लग गई, हम सच्ची बात अब्दुल दुनिया अब्दुल दीनार अब्दुल कपड़े अब्दुल बर्तन अब्दुल अब्द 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 सबके अब्द बनते हैं तो अल्लाह के अब्द कम बनते हैं, इसलिए तो कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू आमिनू बिल्लाह। अब नहीं कह रहे, अब नहीं कह रहे अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि अपनी औकात पता चल गई ना। मैं कभी भी कोई चीज लूं या दूं या कोई मुझे दे तो मैं उसको पहले सोचती हूँ इसकी वर्थ क्या, फिर मैं कहती ये मैं पहनू, ये मेरा मुंह इसको पहनने वाला, ये मैं पकड़ू, ये मैं देखू, नहीं, मेरी औकात नहीं, अल्लाह ये किसी कदर वाले को दे। और अच्छा दूसरों को देखती हूँ मुझे इतना अच्छा लगता है, वल्लाही आप में से कोई अच्छा रंग पहनता है अच्छा कपड़ा पहनता है और मेरी अगर नजर पड़ जाए या ख्याल है तो मैं कहती हूँ सो डिसेंट, ये मुझे मेरा टेस्ट है, ये मुझे पता चीज को कैसे पहनना है कैसे, आम सी चीज पहनने, वो साथी कहते आपने पहनी थी तो बड़ी अच्छी लगी थी, मैंने कहा अच्छा भी शुक्रिया, फिर मैं क्या कहूँ आपको, आप एक दफा पहन के हमें दे दिया करें, हम तो इंतजार कर रहे होते हैं जो आप पहने फिर वो हमें कब मिलेगा। हमारे साथी ये बात कहते हैं आपस में, सदा ये कब आ रहा है स्टॉल पे, भाई अभी चाहिए अभी ले लें, क्यों, मुझे अपनी औकात पता है, आप पे ज्यादा सजेगा, मुझे पे सजना भी कोई नहीं सजता भी कोई नहीं, लेकिन बस मुझे सिर्फ एक फिक्र है कि मैं इसको इस्तेमाल करूं, बुरा भी नहीं है, मैं माइंड भी नहीं करती इन चीजों को कि कोई पहन रहा है, मैं तो आप सबको कहती हूँ साफ सुथरे होके आया करें,
अपने आप को सबसे कल रात के सेशन में से आप वो स्लॉट सुनिए, मेरा अलग आधे घंटे के बाद का जो स्लॉट है ना उसमें आएगा, सिर्फ 5 से 6 मिनट में हमारे सलफ रात की इबादत में क्या अहतमाम करते थे। सुना था किसी ने आप में से? 1,000 दिरहम, यानी तमीमदारी का नाम 3 दफा रात को लिया मैंने। 1,000 दिरहम की एक चादर थी जो सिर्फ रात को लेते थे, 5,000 दिरहम का एक हुल्ला था जो वो इबादत के वक्त पहनते थे। अब मैं आपसे कहूं कि आज रात सर आप क्यामुल लैल के वक्त अपना शादी का जोड़ा पहन ले, तो क्या है? पहली तो बात है पूरा ही कोई नहीं आना, मुझे आपके चेहरों पे लिखा हुआ मिल रहा है। दूसरी बात है वो पहन के तो हमें तो झुक नहीं सकते, तो हमने नमाज का पर फिर तो सलातुल खौफ ही बढ़नी पड़ेगी है, फिर तो आपको वो नमाज नमाज खौफ कह लें या नमाज कभी, फिर अगली बात अल्लाह रहम करे वो इस काबिल ही नहीं कि उसमें सतर ही नहीं पूरा हुआ, तो क्या मुसीबत। वो जोड़ा आपके पास नहीं होना चाहिए, ये तकवा वाला जोड़ा जिसमें आप इबादत कर सके। हर वो कपड़ा जो पहने ना, एक दफा घर से बैठ जाते ना तो वो गाड़े रोब कहते हैं हमारे नॉर्वे में, यानी वार्डरोब होती है बाहर, बड़ा सा शीशा अमूमन घरों के बाहर करीब लगा होता है ना, जहाँ से आप गुजर के आखिरी टचेस करते होते हैं, सब ठीक है ना है, और वो देख देख के फिर आगे जाकर गाड़ी के शीशे में देखती हैं, फिर आप अपनी दोस्तों की आंखों में देखती हैं, मैं ठीक हूँ ना, मेरी बेस ठीक लगी है ना। एक नजर उसको देखा करें कि क्या ये तकवा वाला जोड़ा है। चलिए आगे चले, वाले इस्तेदातुली यौम रहील, रुखसती और वापसी के दिन की तैयारी, कितना साथ लेके जाऊंगी, कितना लेके जा सकती हूँ। दुनिया में आप एक सफर करते हैं, आप सबको पता होता ये लिमिट है, 23 kg का एक बैग, एक कैरी ऑन 10 किलो का, एक शोल्डर बैग 7 किलो तक का, कोई एक की जगह दो बैग ले जाएगा, और कितना मजा आता है उस फ्लाइट में जिसमें एक भी ना इजाजत हो, गुस्सा तो बड़ा आता है पहले टिकट दे करके इन्होंने लिमिट क्यों कम कर दी, पर सफर में जितना बंदा मजा करता है अपने लगेज फ्री में, वल्लाह उस वक्त तो लग रहा होता है कि दुनिया हमारे पीछे और हम उससे आगे भाग रहे हैं। जिस दिन मैं दुनिया से जा रही होंगी उस दिन क्या होगा, ये तैयारी करके जाए। चलिए आइए देखते हैं, अब ये तो मेरी थोड़ी सी बातें आपने सुन ली ना, अब कुरान से पूछते हैं कि कुरान करीब में तकवा का बयान क्या है। आज इस पे 9 आयतों में से जो पहली आयत हम समझेंगे वो क्या है, अल्लाह से डरो जैसा कि उससे डरने का हक है। अल्लाह ताला से डरना, ऐसा डरना जैसा उससे डरने का हक है, और ये कैसे होगा क्या होगा इसके ऊपर आए थे आज हमारे पास सूरत आले इमरान आयत नंबर 102, 102 आयत क्या है, या अय्युहल्लज़ीना मनुत्तकुल्लाह, ए लोगों जो ईमान लाए हो अल्लाह से डर जाओ। कितना हक तुकाती ही, जितना उससे डरने का हक है। पहली बात, वला तमूतुन्ना, और ना तुम्हें मौत आए यानी तुम ना मरना, इल्ला मगर वान तुम, और मगर हो तुम मुस्लिमोन, तुम मुसलमान। आयत आपको अपनी स्क्रीन पे दिख रही है, आई विश इस वक्त मैं आपको इस आयत की इन डेप्थ करवा रही होती और फिर मैं आपको ये बताने की पूरी कोशिश करती कि या अय्युहल्लज़ीना मनु क्यों आया। देखिए किसी भी बात को कहने के कई तरीके हैं ना, मैं डरा नहीं रही, सिर्फ मेरे साथ अगर एडमिन कर्सर के साथ रखकर दिखाए ना तो या अय्युहा, ये 3 लफ्ज हैं, या प्लस अय्यू प्लस हा, जैसे आप कहते हैं ना या अल्लाह, उसमें बस या एक हरफे निदा है, ठीक है, तो या अल्लाह कहते हैं ना, तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू का शॉर्ट वर्जन क्या होगा बताइए, या मोमिन या मोमिना, समझ रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं जैसे मैं आपको बता रही हूँ। ये आयत अगर हम अपने दिमाग से सोचें कि मुख्तसिर हो तो या अल्लाह कहना आसान है ना, इसकी जगह आप जब कहते हैं अल्लाहुम्मा, ये जरा सा लंबा होता है ना, तो या अल्लाह या अबदी या मोमिन या मोमिना, अल्लाह ने इतनी जो छोटी बात को या फिर अय्यू फिर हा फिर अल्लज़ीना, ये 4 बीच के अंदर वसल है,
और फिर आगे मोमिन फिरनी का, मोमिनानी का आ मनो। और जिन लोगों को थोड़ी सी भी ग्रामर आती है वो तो झूम जाएंगे ये बात सुनकर, क्योंकि उनको पहले ही पता होगी कि आ मनु फेल है। और फेल में भी कौन सा है? आ मनु यू मिनु में कौन सा है? माजी है। अरबी जुबान में दो ही जमाने हैं, माजी या मुदारे। उर्दू इंग्लिश में कितने? तीन, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर, है ना। उर्दू में हम कहते हैं माजी हाल मुस्तकबिल, अरबी में दो ही है। यहाँ अमन हुआ है वो पुराना ईमान तुम्हारा जो ला चुके। वल्लाही इसके अंदर जो मोती हीरे मुझे दिख रहे हैं ना, वो मैं आपसे इस वक्त शेयर नहीं कर सकती, क्योंकि मुझे तो अभी इसके मानी पे गौर कराना है आपको। अरबी का तो मैंने वादा भी नहीं किया आपसे। अल्लाजीना इसम मौसूल है, जोड़ा जा रहा है। आ मनु कहकर कह दिया तुम ईमान ला चुके हो। माजी की बात मोर कंफर्म्ड होती है, यानी तुम्हें परखा है अल्लाह ने, ये नहीं कहा। अच्छा, इसका एक और बड़ा मजे का अंदाज हो सकता था, या यो अल्लाजीना यू मिनू, ए ईमान वालों जो ईमान लाओगे या लाए हुए हो। यहाँ अगर मैं उर्दू का तर्जमा इसका पेट जुमला करूँ ना, ए वो लोगो जो ईमान लाए थे। आ मनु पास्ट है, कहाँ जिंदगियां गुजारती, पीएचडी कर देते, रेंगलर की डिग्रियां, 20-20 साल हम एक सब्जेक्ट के मास्टर्स होते हैं, और वो निशात और वो सुकून और ट्रेंक्वलिटी नहीं मिलती जो इस कुरान को पढ़ के होती है। आगे देखिए, इत्तकुल्ला, अल्लाह से डर जाओ। इसको तो अब समझेंगे, असल आज हमारा थीम ही ये है, तकवा इख्तियार करो अल्लाह का। कितना हक का तुकाती ही जितना उससे डरने का हक है, इस पे बात अभी होने वाली है। इस आयत में हमने तकवा पे बात करती है, तकवा ए टू जी में से जितना भी कर सके, ए टू बी या ए टू सी या ए टू वाई, जो भी हम कर सके। फिर हक का तुकाती ही पे बात करेंगे, अल्लाह से इतना डरो जितना उससे डरने का आता है। तीसरी बात है वला तमूतुन्ना, वल्लाह ही देखिए ये कहना ना तुम्हें मौत नहीं, यहाँ पता कैसे लग रहा है जैसे मैं खुद मरूंगी। वला तमूतुन्ना, तुम्हें मौत ना आए, इल्ला वान तुम मुस्लिमोन, मगर इस हाल में कि तुम मुस्लिम हो। शुरू में आमनु आए ना, तो एंड पे भी आ सकता था, लेकिन मुस्लिमोन कहकर इसम इस्तेमाल हुआ। यानी मैं सिर्फ आपको चंक्स दे रही हूँ, पूरी आयत नहीं खोल रही। और ये सब क्यों दे रही हूँ? ताकि आपको सबीलुल जन्ना कोर्स करने का शौक है और आप फौरन झट से क्लास के बाद उसको रजिस्टर करें, क्योंकि पहले सबीलुल जन्ना आप करते हैं ना, फिर नूरुल्ला नूर होता है, फिर आप हिकमतुन बालिगा करते हैं, फिर खुद हुज्जतुल बालिगा करेंगे, फिर उसके बाद आप लुलु मरजान करेंगे। और इन सब के साथ बुखारी और हदीस साथ साथ चलती है, सीरा चलती है। ये बड़े बड़े कोर्सों के नाम लिए मैंने। ये जो आखिरी तीन कोर्सेज है ना, हिकमतुन बालिगा, हुज्जतुल बालिगा, और इसी तरह से आजकल जो लुलु मरजान चल रहा है उसकी इस फ्राइडे को आखिरी क्लास है। यू आर मोस्ट वेलकम, इसी रूम में होगी इंशाल्लाह। इन सब में इंडेप्थ स्टडी होती है। एक छोटी सी सूरत कई दिन चलती है, एक लफ्ज पे पूरा घंटा गुजर जाता है। जैसे इस वीक इंशाल्लाह सूरत फील की आखिरी आयत होगी, लास्ट वीक में सेकंड लास्ट आयत हुई थी। तो मुस्लिमून कहकर इसम इस्तेमाल किया, और इसम यानी नाउन, नाउन में जमाना नहीं होता, इज नॉट टाइम बाउंड, राइट। कुर्सी, मेज, बुक, राइट, कब कब क्या नहीं होता। लेकिन आप कहते हैं मैं खाई, मैं खाता हूँ, तो पता चलेगा ना कब। तीन चीजें चाहिए ना, फेल में फेल भी है, फाइल भी है, मफूल भी है। इतनी को ग्रामर तो हम सबको जुबानी आती है ना, क्योंकि उर्दू में भी यही है। हाँ, नाउन भी है, वर्ब भी है ना, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सब कुछ। तो यहाँ मुस्लिमून कहकर बात ही खत्म करती, बहुत बड़ी बात है ये। अल्लाह ताला ने इस आयत में आपको मुझे सबसे ज्यादा जिस चीज पे एम्फेसाइज किया है ना, वो क्या है कि तुम तकवा वाली जिंदगी गुजारो। आप देखेंगे कि ये इतनी बड़ी बात है कि जब दिल में ये बात आ जाती है ना, तो उसके बाद बंदा परेशान होता है, मैं क्या करूं अल्लाह, मैं कैसे मोमिन बनूं, कितना डरूं, क्या करूं। और फिर सबसे बड़ी बात है जो ऊपर ये कैद लगा दी कि सिर्फ तकवा नहीं, हक के तकवा भी अदा करो, अल्लाह से डरो, ये नहीं कहा। अब कहा हाँ मैं मम्मी से डरती हूँ, हाँ मैं फलां से डरती हूँ, कोई एम्प्लॉय है वो एम्प्लॉयर और किसी के, हाँ हाँ मुझे आपका डर है जी, आई जो कहा हक तो कहती ही, इतना डरो जितना डरने का हक है।
और ये है वो चीज़ जब दिल में ये यकीन पैदा हो जाता है कि अल्लाह हर छोटी बड़ी बात को जानता है। वो तो मेरे दिल में, अब आप लिखिए तकवा से ये कैफियत कैसे आएगी आपके दिल में कि जब नंबर एक आपको पता चलेगा कि मेरा रब मेरी हर छोटी बड़ी बात को जानता है, हत्ता कि मेरे दिल के वसवसों को जानता है। आज सुबह फजर में इमाम इब्राहिम ने जो तिलावत की थी आपके मस्जिद में, वो क्या थी? सुरख़ौफ़। हम तो तुम्हारे दिलों में आने वाले वसवसों को भी जानते हैं। फिर अगली बात लिखिए, मैं चार छह लग, ये इसके कोई आपको नोट्स नहीं मिले, ये आपने खुद लिखना है, बस आयत को सुनते जाएं और लिखते जाएं। नंबर एक, जब ये यकीन होता है कि मेरी हर छोटी बड़ी बात को जानता है अल्लाह, मेरा हर काम अल्लाह के इल्म है, यहाँ तक कि मेरे दिल में पैदा होने वाले ख्यालात से भी वो बाखबर है। फिर अगली बात, हर जगह और हर वक्त, यानी अगर मक्का में अल्लाह मुझे देखता है तो न्यूयॉर्क में भी देखता है और लॉस वेगास में भी देखता है, और वो मुझे अगर ताक रात की इबादत में मस्कीन शक्ल बना के रोता धोता देख रहा है तो वो मुझे जरा अपने आप को जरा सा अपनी पसंद से कर करा के जाता कहीं जाता देखते हुए भी देख रहा होता है। हाँ अल्लाह मुझे देख रहा है। तो याद रखिएगा मेरे ख्यालात हर जगह, तो जिंदगी का रुख बदल जाता है। फिर बंदा जानबूझ के नाफरमानी नहीं कर सकता, वो हर वक्त अपने मालिक से डरता रहेगा। आपके घर की मेड है ना, सर पे खड़े हो जाए, बहुत अच्छी सफाई करेगी, पोछा फेरते हुए रगड़ रगड़ के हो सकता है अपने बाजू खिसा ले क्योंकि बाजी सर पे खड़ी है, और अगर बाजी नहीं है या बाजी के ना देखने का एहसास नहीं है तो हो सकता है बीच में जगह भी छोड़ दे इधर से उधर उधर। फिर बंदा अपनी हर छोटी हरकत को ऐसे देखता है जैसे माइक्रोस्कोप के अंदर से कोई साइंसदान किसी चीज को या फ्लूइड को देखे, या बहने अपने भवों के एक एक बाल को ढूंढती है लेंसेज लगा के, क्योंकि बाल तो नहीं रह गया इसको भी प्लग कर दो। फिर अपने एक एक पोर को नहीं खुलवाते आप, फिर आप उसमें फेशियल करवाते हुए स्टीमर में जाकर पोर्स के अंदर से जाकर मैल नहीं निकलवाते। तकवा ये है, आप इतना अपने आप को क्लोजली ऑब्जर्व करने लगते हैं कि आप मुख्तात होते हैं। बड़ी एहतियात का नाम तकवा। हजरत उमर से किसी ने पूछा कि तकवा क्या है, कहा कभी कांटों वाली दो झाड़ियों के बीच में से गुजरे हो? कहा जी। कैसे गुजरते हो? कहा सारा दामन समेट के, इधर कांटा ना लग जाए उधर ना लग जाए। कहा जाक का तकवा, यही तकवा। इस दुनिया की रोड पे जिसको सिराते मुस्तकीम कहते हैं ना, चारों तरफ गुनाहों के कांटे हैं। हदीस में भी आता है कि सिराते मुस्तकीम पे शैतान पर्दों में से छुप छुप के इंसान को दिखाता है कि आओ मेरे पीछे देखो मेरे पीछे देखो, इधर ये है इधर खूबसूरती इधर औरतें हैं इधर पैसा इधर हुस्न है ये है वो है। तो जितना इंसान इस सोच के साथ जाएगा उतना फिर पाँव नहीं फैलाएगा। कोई जरूरी है सिमुलेट करना? कंधे से कंधा मिला के चलना कोई जरूरी है? पाँव पे पाँव रखना कोई जरूरी है? वी नीड टू फॉलो एवरी वन, वी नीड टू बी, वही वही बात आ गई ना कि जैसे सब वैसे तुम, चलो तुम इधर को हवा हो जिधर की। तो अल्लाह ताला ने इधर बता दिया कि तुम्हें अल्लाह के साथ तकवा इख्तियार करना है। और याद रखिए कि इसे अगली आयतें जो है ना उसमें वा तसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीयम वला तफर्रकू की बड़ी अहम आयत है। अल्लाह ताला ने इधर ये बात कहकर कि देखो तुम दीन पर मजबूती से कायम रहो, ये रस्सी जो है ना कुरान और सुन्नत की, ये तुम्हें अल्लाह से जोड़ देगी, और अल्लाह सुबहाना ताला आपको मुझे नहीं अरबों को जिनके सामने ये कुरान नाजिल हो रहा था उनको बता रहा है तकवा प्रोड्यूस करना है तो इस कुरान को थामना होगा। तुम सब कुछ बन जाओगे दुनिया की बहुत सारी चीजें पढ़ के, लेकिन तुम्हें मुत्तकी बनना है तो ये किताब जालिकल किताबु ला रैब फी हुदल मुत्तकीन। पहला जुमला रूफ मुकत्तात के बाद, आज इसको छोड़ने की वजह से उम्मत तफरकों में बटी भी है, इसकी वजह से आज हम दुश्मनियां पाले बैठे हैं। तो हम जितना ज्यादा कुरान सुन्नत से जुड़ते जाएंगे, यानी शायद से अगली आयत जो इस वक्त हमारे सबक में है नहीं, लेकिन अगर आपको वो बता दूं तो आप समझ जाएंगे कि ये क्या बात है। चलिए अब आपको थोड़ा सा जहन तो खुल गया, तकवा क्या है कैसे है, हराम चीजों को छोड़ने का नाम तकवा, गलत चीजों को छोड़ने का तकवा, फरमाबरदारी, इसकी बीसियों तारीफें हैं। मैंने आपको एक शुरू में दे दी, उसी पे किफायत करते रहे, कोई ना कोई आगे छोटी मोटी बात आएगी तो उसको लेंगे।
अगली बात पे चलते हैं। क्या सबका तकवा एक जितना होता है? अबू बकर सिद्दीक का तकवा और आज के एक मुसलमान एवरेज मुस्लिम का तकवा एक है? नहीं होता। अच्छा, नबी के दौर के लोगों के तकवे और आज के दौर के लोगों का तकवा एक जैसा है? नहीं है। तो लिखिए, तकवा के दर्जे होते हैं। अमूमी तौर पे तकवा को आप तीन स्टेप्स में समझेंगे। पहली किस्म के लोग वो होते हैं जो बेसिक्स पे रहते हैं। मैं हल्का हल्का बोलूंगी ताकि आप मेरे साथ लिख सकें, यानी गोल। मैं आपको चले पहले मिसाल देती हूँ जिसकी मुझे आदत भी है। आपने भी पढ़ा, मैंने भी पढ़ा, अब हमारे बच्चे पढ़ते हैं, ठीक है ना? क्लास में जाने वाला स्टूडेंट, हर स्टूडेंट बराबर का मेहनत करने वाला नहीं होता। कुछ बच्चों का गोल क्या होता है कि पास हो जाए, और हमारी जुबान में जिसको कहते हैं कि 33% आ जाए ताकि फेल ना हो, अब माँ बाप की तरफ से पिटाई ना हो कि तुम्हें अब दोबारा हमें पढ़ाना पड़ेगा एक क्लास में। ये है पहली दर्जे का स्टूडेंट। दूसरे दर्जे के जो स्टूडेंट्स होते हैं ना, वो कहते हैं कि मैं पास भी हो जाऊं और एटलीस्ट इतने नंबरों से तो हूं ना कि कल कोई मुझसे पूछे तुम्हारे नंबर कितने आए तो मैं बता सकूं, ठीक है? तीसरा एक वो कहता है, नो, मुझे सिर्फ पासिंग मार्क्स नहीं चाहिए, और मुझे 40, 50, 60, 70% नहीं चाहिए, मुझे 99% नहीं चाहिए, बल्कि मुझे 100 out of 100। आई वॉन्ट टू बी पोजिशन होल्डर, टॉपर्स, सेकेंड भी नहीं आना। कुछ लोग पास होने पे इतने खुश हो रहे होते हैं कि क्या तीर मार लिया 40% लेकर, और कुछ सेकेंड आने पे रो रहे होते हैं कि नहीं, मेरा एक नंबर क्यों कम हुआ। तो पहला दर्जा तकवा का क्या है कि कुछ लोग सिर्फ सोचते ही है कि बस ला इलाहा इल्लल्लाह, तौहीद पे रहना है। यानी पहला दर्जा क्या है कि मैं सिर्फ तौहीद पे, जी शिर्क तो नहीं करते। अक्सर आपने लोगों से सुना होगा किसी चीज पे आप उनको रोके टोके ना, तो कहते हैं क्या है, शिर्क तो नहीं करते? और अल्लाह ने खुद ही कहा शिर्क के बगैर मैं हर गुना माफ कर दूंगा। पर ये भूल जाते हैं कि अल्लाह ने क्या कहा, जिसका चाहूंगा उसका माफ करूंगा। तो आप कह लें ये वो लोग हैं जो सिर्फ पासिंग मार्क्स लेना चाहते हैं। कल जन्नत में जाने के रास्ते में जो रुकावट बड़ी बननी है ना, वो शिर्क ही होना है। वो कहते हैं बस नहीं, खत्म, कलमा पढ़ लिया, इसके मफहूम को समझ लिया, बस इसमें चलेंगे। सूरह फत की आयत 26 में भी आता है, वल्जमहुम कलिमत तक्वा, और इन्हें तकवे की बात पे कायम रहा। मैं अब अरबी का एक लफ्ज बोलना चाहूंगी, आप उसको लिखें तो बेशक लिख लीजिए। वो क्या कहते हैं हम, मुखल्लदीना फिन्नार। मुश्किल नहीं है, आसानी से समझ आएगा। मुखल्लद कहते हैं हमेशा रहने वाले को, खालिद लफ्ज, खालिदून, खालिदीना फीहा पढ़ते हैं ना, हम खालिदून भी आता है। लोगों में बाज ऐसे हैं जो अपने आप को मुखल्लदीना फिन्नार की फहरिस्त में शुमार होने से बचाने तक की बस मेहनत करते हैं। कैसे? उनका टारगेट पता क्या है? चलो कोई बात नहीं, एक डुबकी अगर अल्लाह ने आग में लगवा भी दी तो निकाल ही देगा ना। अच्छा, आप कहते हैं जी गुनाहगारों को जहन्नम मिलेगी, मुसलमानों के भी गुनाहगार जहन्नम में जाएंगे, इट्स ओके, इट्स फाइन, नो प्रॉब्लम, बिल आखिर तो आखिरकार तो हम निकल आएंगे ना, सुनर और लेटर, ठीक है? अल्लाह को मानते हैं, रसूलों को मानते हैं, चलें जी फराइज के तो हम है ना, आदि ये है वो है। इनके दिल में ये ख्याल नहीं आता कि अल्लाह में दूर से भी जहन्नम ना दिखाए, ठीक है? ये है लीस दर्जा। और अफसोस के साथ कहूं कि आज 1.9 बिलियन मुस्लिम्स में 20% भी इस पे भी नहीं है। उन्होंने तो कह दिया कि हमने कलमा पढ़ लिया तो मुसलमान है। जिनको अल्लाह ने सूरत अलनकबूत में नहीं पुकारा, आसिबन नासु युत्रकु यकूलु आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, कि कुछ लोग सोचते हैं कलमा पढ़ लिया तो मुसलमान हो गए। आज यकीन कीजिए, मुसलमान कलमा पढ़ने की वजह से बिगड़े हुए, अंदर बैक ऑफ द माइंड में एक बात है ना, शुक्र है मुसलमान है, अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है, मैं भी मानती हूँ इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन याद रखिए, ये बड़ा खतरे की जगह है। तौहीद को वाला जन्नत में जाएगा। और यहाँ हमने एक हदीस भी सुनी हुई है बहुत प्यार से, कि अल्लाह ताला बिल आखिर अहले तौहीद को जन्नत में ले आएगा। लेकिन इस बिल आखिर से पहले क्या है?
इन्ना लदीना अनकालम वजहीमा, अल्लाह कहते हमारे पास आंकड़े हैं, संगली हैं, सल से भी सलासी लमिन, अल्लाह कहते हैं कि 70 70 हाथ लंबी जंजीरें भी हैं, तो खतरनाक है। इवन आपकी तौहीद पुख्ता है, और पुख्ता तौहीद वाला कभी गुना कबीरा गुना तो कर ही नहीं सकता। चलिए खैर, अगले पे चलते हैं। दूसरा दर्जा, कुछ लोग हैं वो कहते हैं नहीं, कुफर और शिरक भी नहीं करना और कबीरा गुना भी नहीं करने। नो नो, आई डजेंट ड्रिंक, नहीं अस्तगफिरुल्लाह, मुझे सूद में नहीं पड़ना। नो नो, इट्स वेरी सैड, इट्स वेरी बैड, मैं नहीं कर सकता ये। ठीक है, कबीरा से रुकते हैं लेकिन सगीरा नहीं छोड़ते, तो ये कौन से होंगे? बीच वाले पासर्स। वही बात, खल तो अमलन साले खन वाखरा सही है, कुछ अच्छे भी तो कुछ बुरे भी। ऐसे लोग जो हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह पहले वालों से अच्छे थे, कहते हैं कि ठीक है, नहीं, फ़राइज़ तो छोड़ने नहीं है, जैसी तैसी चाहे नमाज पढ़ ही लेते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, ज़कात देनी देनी है, रो के दें, हंस के दें, डोरियों का वजन काटें, मोतियों का वजन काटें, नगों का काटें, ज्यादा से ज्यादा यही है ना कि डॉलर को पाकिस्तानी रकम में नहीं कन्वर्ट करेंगे ताकि पता ना चल जाए कितने लाखों की ज़कात चली गई, वरना कुछ तो रोते हैं, हाय ये इतने डॉलर इतने रुपए बन गए, इंडिया के और पाकिस्तान के डबल बनते हैं इसलिए उसका नाम लिया। नहीं, कर लेते हैं। और कुरान ने कहा कि सूरत निसा 31, इस पे नोट करना चाहे तो कर लें, इन तजतनी बुकबाइरमा तुन हो नकफिर अनकुम सय्यातिकुम, अगर तुम कबीरा गुनाहों से बचोगे, बड़े बड़े गुनाहों से जिनसे तुम्हें मना किया जाता है, तो हम तुमसे तुम्हारी बुराइयां दूर कर देंगे। ठीक है, इसी में वो कफारात भी हैं, जुमे से जुमा, रमजान से रमजान, गुनाहों के कफारे हैं। हाँ, गुना कबीरा गुनाह ना हो। लेकिन तकवा का तीसरा दर्ज जो मतलूब है, जिसको यहाँ अब हम हक्का तुकाती के साथ समझेंगे, और वो क्या है कि तकवा का तीसरा दर्जा कुफर और शिर्क भी नहीं करना, कबीरा गुनाहों से भी बचना है, और सगीरा के करीब भी नहीं आना, एवर पॉसिबल। फत्तकुल्लाह मस्तता तुम, ये है जो भी आप और मैं पढ़ रहे हैं। मोमिन की शान ये कि वो अपने गुनाहों से ऐसे डरता है, इब्ने मसूद का एक कॉल लिखना चाहे तो लिख लें, कहते हैं मोमिन की शान है कि वो अपने गुनाहों से इतना डरता है कि वो पहाड़ की चोटी के नीचे वाके खाई है, डिच है, उसमें बैठा हुआ है, और उसको हर वक्त खतरा है कि ये पहाड़ इसके ऊपर ना गिर जाए। और इसके बरक्स फासिक और फादिर शख्स अपने गुनाहों से ऐसा बेनियाजी का शिकार होता है, मेरे हाथ को देखिए, जैसे कोई मक्खी उसकी नाक से गुजरी और उसने उड़ा दी, और रावी ने ऐसे किया जैसे मैंने किया ना, कि सो के सब करते हैं, डोंट बी सो पिकी, डोंट बी जजमेंटल। अल्लाह कहते हैं या अय्युहल्लज़ीना मनुत्तकुल्लाह हक्का तुकातिही, छोटी छोटी लकड़ियों से मिलकर बड़ी आग जलती है, अल्लाह से डरने का हक कब अदा होगा? छोटे गुनाह भी बड़े लगे, जुनूब और सय्यात और मासी, यानी एक होती है, एक होता है क्राइम, इंग्लिश में समझे क्रिमिनल्स, वो तो बहुत बड़े हैं ना, फिर सिनर्स गुनाहगार, फिर इसी तरह से उर्दू में आप कहते हैं मुजरिम, मुलजिम, मुलजिम छोटा गुनाहगार है ना, इल्जाम लगा है, हो सकता है अदालत उसको बाइज्जत रहा कर दे, लेकिन मुजरिम वो है कि जिस पे जुर्म खत साबित हो गया। बिल्कुल इसी तरह से हक के तकवा के साथ छोटे से छोटे गुनाह को ऐसे बचाना है। मैं आपको इसको मिसाल दूं, कोई कहे मैं बड़े सांपों से तो डरता हूँ, कोबरा से बहुत डरता है पहला बंदा, लेकिन मैं बिग स्नेक से नहीं डरता। दूसरा कहता है नहीं, मुझे कोबरा से भी डर लगता है और स्नेक से भी मेरी जान जाती है। तीसरा कहता है वो जो छोटे छोटे सांप के जो बच्चे भी ना स्पोलिया बोलते हैं उसको, मैं उससे भी डरता हूँ। हम सब अपने तस्वुर की आंख से देखें, एक छोटा सा सांप का बच्चा, चाहे वो अर्थवाम ही निकले बाद में, उसको देखकर जो हलक में जान अटकती है, मुत्तकी की जान अटक जाती है हलक में, जब उसकी नमाज का वक्त करीब हो और नमाज के लिए मस्जिद करीब ना हो। हराम या हलाल नहीं, सिर्फ मशकूक चीज उसके सामने रखी जाए तो वो कहे हाय मैं मर गया अगर मैं इसमें चला गया।
क्योंकि छोटी छोटी लकड़ियां मिलती हैं तो बड़ी आग तैयार होती है। छोटे छोटे आपके घर में थोड़ा सा पहले सामान फैलता है, फिर सारा कमरे भर जाता है। थोड़े थोड़े डस्ट पार्टिकल आते हैं और बाद में पूरी मट्टी की डस्ट की एक लहर चलती है। तो जरूरत है आपको मुझे, ये जो हक्के तकवा है ना, ये तीसरा दर्जा है जो मैंने आपको तीन बताया, और इसके लिए इल्म लाजमी है। इन्नम यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, सूरह फातिर की एक आयत है कि अल्लाह से तो उसके इल्म वाले ही डरते हैं। तो ये जो आपका मेरा इस वक्त सफर है ना इल्म का, इंशाल्लाह ये आपको तकवा पे लेके जाएगा। ये तकवा आपकी जिंदगी में आ गया फिर आपको तकवा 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 तकवा। और मैं आपको मजे की बात बताऊं, आप में से जो लोगों ने इस साल नूरुल अनूर ज्वाइन किया है या नहीं किया तो कर ले, मेरे कहने पे कर ले। आप 10 कोर्सेज कर चुके हैं, आप 20 जगहों से पढ़ चुके हैं ना, और आप खूब पढ़े लिखे, आपको लफ्जी तर्जुमा भी आता है सब। आप नूरुल अनूर कोर्स करें, उसमें ये तकवा का मौजू एटलीस्ट 8-10 घंटे में पढ़ाया मैंने। किताबें पूरी इस्लाहुल कुलूब, आप उसको खोलें, तकवा के क्या अहकाम है, क्या कवानीन है, तकवा की कदर व मंजिलत क्या है। तकवा इख्तियार करने वाले औलिया अल्लाह होते हैं। कुरान कहता है अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, कौन है? अल्लज़ीना कानू यत्तकून। इस पे मेरे पास बहुत कुछ है, लेकिन बस इतना कहूंगी, इल्म और तकवा का चोली दामन का साथ कहते हैं ना, कमीज और दामन का साथ है, और तकवा के बुलंद मुकाम पर पहुंचाने वाले आमाल आपका दिल करेगा, पूछेंगे कहाँ से मिलता तकवा, मैं कैसे ढूंढ के आऊँ। जैसे हमारे यहाँ खाने की कोई चीज कहीं दूर भी मिले ना, हम ढूंढने जाते हैं, निहारी अच्छी कहाँ से मिलती है, अच्छा वो रसमलाई किस दुकान की अच्छी है। यकीन करें जिसको इस तकवे की तड़प लग गई ना, फिर वो अल्लाह से तकवे की दुआएं करेगा, फिर मुराकबे होंगे, मुहासबे होंगे, मुशारते होंगे। चार चीजें एक दर्स में बताई थी कि अपना हिसाब खुद करो। मुराकबा होता है गर्दन में झांकना, जैसे आप कहते हैं ना अपने दामन में झांको, गर्दन नीचे, ये राकेबा गर्दन को कहते हैं, उनो गर्दन आजाद करना और ये सब कुछ। यानी बंदे को हर वक्त अपनी सोचें बड़ी रहे, हाय अल्लाह मैं तेरे हाँ कितनी क्या हूँ, क्या मेरा मुकाम है। फिर बंदा दिन ब दिन अपनी नियतों की इसलाह करता है, फिर कजा और कदर पे राजी रहता है बंदा। और इन सब में भी अगर आप देखें ना, तो मुहासबा नफ्स एक अहम कड़ी है। फिर उसकी नजर पड़ती है कि तकवा के फवायद और समरात क्या है। क्विकली 2-4-6 बोल देती हूँ ताकि फिर हम अगली आयत पे भी जाएंगे, अभी हक के तकवा करना है। नंबर एक, अल्लाह की रहमत का हसूल मिलता है। अल्लाह की रहमतें आपके ऊपर उमड़ उमड़ के आएंगी। फिर इसके बाद सेकंड, दूसरी चीज, नेक आमाल कबूल होंगे आपके तकवा की वजह से। और इन सब के दलाइल हैं, दिल में भी हैं, जुबान पे भी आ जाएंगे, लेकिन आपके लिए बात बुझल हो जाएगी। बस इन्नमा यतकब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तकीन, हाबील का जुमला सूरत माईदा में है कि अल्लाह तकवा वालों की कुर्बानियां कबूल करता है। आप बड़ा सा बकरा छतरा ले लें, तकवा नहीं है पता कोई नहीं किधर है, क्योंकि रब्बना तकब्बल मिन्ना। हजरत इब्राहिम इस्माइल ने ये दुआ सिखा दी कि काम कोई नहीं बड़ा होता, असल ये दुआ करो कबूल हो जाए। कोई नेकी छोटी बड़ी नहीं, हर वो नेकी बड़ी है जो कबूल हो गई, और वो हर बड़ी से बड़ी नेकी भी छोटी है अगर वो मुंह पे मार दी गई। फिर इसी तरह से दुनिया के अजाबों से निजात का सबब है सूरह तलाक, अभी चंद दिन पहले तो हमने दौरे कुरान में पढ़ी है। जो बचेगा वह मैयत तक अल्लाह यजल्लहु मखरजा वह यरज़ुकु मिन हैसु ला यहतसिब, अल्लाह मुश्किलों से निकलने का रास्ता बना देता है, फिर अल्लाह की रजा और गुनाहों की बख्शिश और जहन्नम से निजात मिलती है। तो ये तो तकवा के और बड़े तोहफे हैं। अब बात करते हैं हक के तकवा क्या है। ये जो आयत का अगला हिस्सा था ना, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह हक्का तुकातीही, अल्लाह से ऐसे डरो जैसे कि उससे डरने का हक है, और वला तमूतुन्ना इल्ला वअन्तुम मुस्लिमून। तो ये हक के तकवा क्या है, इसको समझने के लिए मैं आपसे ही पूछती हूँ। आप मुझसे पूछेंगे ना कि आप बता दें भाई तकवा की क्या कीमत है, यानी तकवा कितने में मिलता है, क्या मिलता है। तो इसकी बहुत आसान सी एनालॉजी बताऊं, लिखे जो मार्फत के सेशन सुन चुके हैं वो खुश होंगे। अब तकवा कितना,
हक्का तुकाती से क्या मुराद है, वो क्या है, आप अल्लाह को कितना जानते हैं। यानी हमने तीन दर्जे तकवा के पढ़ लिए ना, तीसरा तकवा जो आया था ना, ये हक्के तकवा के करीब है। लिखिए, हक का तुकाती ही कितना, जितनी आपको अल्लाह की मार्फत है। मैं आपको मिसाल देने लगी हूँ, ये आप इतनी मोहब्बत से नोट्स लेते हैं, मुझे कई लोगों ने अपने दौरे कुरान के नोट्स की स्नैप्स भेजे, इधर भी नीचे मेरे ऑफिस में भी कुछ लोगों की नोटबुक्स रखी हैं, वो नोटबुक जिसमें आपने नोट्स लिए, पूरा साल कोर्स करने के दौरान उस पर रोज लिखते रहे, आपके लिए उन नोट्स की क्या कीमत है? क्या आप 10 खाली कापियां किसी से लेकर अपनी एक लिखी हुई कॉपी दे देंगे? लेकिन किसी दूसरे के लिए आपकी नोट्स वाली कॉपी, उसकी कीमत है रद्दी। ये जो रद्दी के टुकड़े हो, रद्दी वाला लेके आता है ना, आओ ये कापियां किताबें ले जाओ, वो रद्दी में बांटता है। क्यों? उसको कदर नहीं है, आपको कदर है। जिसको अल्लाह की कदर होगी ना, वो फिर अल्लाह की कदर की कीमत लगाएगा। देखिए, गोल्ड की वैल्यू, सिल्वर की वैल्यू, डायमंड की वैल्यू, तीनों की फर्क है ना। आर्टिफिशियल की क्या वैल्यू है? 0। कैरेट्स का फर्क है 24, 22, 21, 27, 5, 1% भी गोल्ड। वो नकली चीजें भी बेचने वाले कहते हैं इसमें 1 कैरेट गोल्ड है, झूठ बोलते हैं। सारी इमिटेशन ज्वेलरी बेचने वाले ये जुमला अगर बोल देना कि इसमें जी 1% गोल्ड है, तो कल लेने जाए वापस, चलो 1% के एक के तो पैसे दे दो, 1 कैरेट तो गोल्ड तो है ना, दे दो। तो कहेंगे नहीं बाजी, ये नहीं लेना हमने वापस। क्यों सोना लोग ले लेते हैं कि चलो कुछ ना होगा, कुछ तो मिलेगा ना। तो जितनी आपको अल्लाह की मार्फत होगी, उतनी कीमत होगी। दो तीन कोटेशंस लिखिए। इब्ने मसूद रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं, हक़ तकवा क्या है, मैं जरा सा अपनी स्पीड से स्लो बोलूंगी, और मेरी बड़ी ख्वाहिश है कि आप सब लिखें इसको, क्योंकि लिखने से ही दिल दिमाग खुलते हैं, और फिर ही तो बंदा उसको एंजॉय भी करता है। और अगर इधर नहीं लिख सकेंगे पूरा, तो कोई बात नहीं, आपको पता है रिकॉर्डिंग तो हो ही रही है, बाद में जाकर यूट्यूब से नूरुल कुरान टीवी या कोई भी और चैनल से खोलिए और इसको लिख लीजिए। इब्ने मसूद कहते हैं कि हक के तकवा ये है, अल्लाह की इताअत हर काम में करें, कोई काम उसके खिलाफ ना करें। ये जो हर काम है ना, इस पे जरा से एम्फेसाइज दे रही हैं आपको, हम हर काम में नहीं करते, हम रमजान में कर लेते या नमाज में कर लेते, बाकियों में नहीं करते। दूसरी बात कहते हैं कि अल्लाह को हमेशा याद रखो, कभी ना भूलो। सोचिए, साथ ही मुहासबा करिए, हम रमजान में याद करते, उम्रे पे जाके याद करते, दुख में याद करते, हमें कितने हैं जो कहते हैं मैं कभी अल्लाह को नहीं भूलती। अल्लाह करे ऐसा हो हमारे अंदर। तीसरा कहते हैं, अल्लाह की नेमतों का हमेशा शुक्र करें, कभी ना शुक्री ना हो। पूछिए, हर नेमत की कदर करते हो? वल्लाही हम तो इतनी कीमती चीजें, महंगी चीजें, दूसरों की मेहनत वाली खा रहे होते हैं ना, तो साथ कहते हैं नमक ज्यादा नहीं था, हलक छिल गया, खाए ही नहीं गया, ओहो मेरे तो गले से नहीं उतरा। अल्लाह के बंदो, 50-60 डॉलर लगे होंगे उस बंदे के इस एक डिश को आपको पकाकर भेजने में, और आपने उसको ये राइड अप परफॉर्मेंस दी है। खाते भी जा, फिर छोड़ दो खाना, फिर खाते भी रहते हैं, बातें भी करते हैं, खाते भी, हर चीज हमारा ये हाल है। तो अल्लाह की हमेशा शुक्रगुजारी करें, ना शुक्री ना करें। इसी तरह हक के तकवा की एक और कोटेशन हमारे सलफ सालेहीन से, नामों में नहीं उलझाऊंगी, वो कहते हैं कि हक के तकवा ये है कि अल्लाह के मामले में किसी की मलामत की फिक्र ना करो। यानी तुम्हें कोई अच्छा कहे, तुम्हें कोई बुरा कहे, कहता रहे उसकी बला से। और वो सूरत मायदा की आयत अगर याद है ना किसी को, आएगी आगे इंशाल्लाह वो भी कहीं, तुम में से जो अपने दीन को छोड़ता, मैं ये अरतद मिन को मान दीन ही, जाओ शौक से जाओ, अल्लाह उन लोगों को ले आएगा जिनकी बहुत सारी खूबियों में से एक खूबी क्या होगी,
वला यखाफूना लौमत लाइम, वो किसी मलामत करने वाले की मलामत से नहीं डरेगा। मैं आपकी आसानी के लिए, नए साथी बहुत सारे हमारे साथ इस वक्त, उनकी बात कर देती हूँ कि एक होती मुखालफत, अपोजिशन, उसका अपोजिट है मलामत। मुखालफत दुश्मन करते हैं, बंदा उसके लिए जहनी तौर पे तैयार भी होता है। मलामत होती है अपनों से, प्यारों से, अनएक्सपेक्टेड शोहर से, बच्चे आपको कि मॉम आपको क्या हो गया है, हस्बैंड खींचेंगे आपको, ये किधर चल पड़ी हो तुम। तो मलामत वाले की मलामत से ना डरना। इसी तरह अल्लाह के मामले में किसी नुकसान की फिक्र ना करना, ये हक के तकवा है। अल्लाह के मामले में किसी के नजरों से, किसी की नजरों से गिरने की फिक्र ना करना, हक के तकवा है। बास दफा लोगों की नजरों से गिरने के खौफ से हम बड़ी बड़ी नेकियां छोड़ देते हैं और बड़े बड़े गुनाह अपना लेते हैं। भला क्यों, भला दूसरे नहीं कर रहे, यहां मैं ये करूं, वहां वो मैं करूं। और एक और बड़ी खूबसूरत तारीफ हक्के तकवा की लिखी है, आदमी हक्के तकवा अदा कर ही नहीं सकता, औरत भी ऑफ कोर्स, जब तक जुबान की हिफाजत ना करे। याद करिए, हमारी बहुत सारी नेकियां हमारी जुबान की बेतदालियों या कमियों बेशियों की वजह से कल कयामत के दिन जाया हो जाएंगी। तो याद रखिए कि अल्लाह का हक अदा ना करने वाला अपना ही नुकसान करता है, अल्लाह का नुकसान नहीं होगा। और वला तमूतुन्ना इल्ला वअन्तुम मुस्लिमून, ये जो बात है ना, ये एहसास हमेशा रहे, अल्लाह इज वॉचिंग मी, और अल्लाह मुझे देख रहा है, और मुझे किसी वक्त भी मौत आएगी। देखिए आपको, मुझे अल्लाह ने मेरी मौत का वक्त क्यों नहीं बताया, ताकि तुम हर वक्त स्टेट ऑफ तकवा में रहो। मौत तो कभी भी आ सकती है ना, कहीं भी आ सकती है, इसलिए हर वक्त तैयार रहो कि अगर इस काम के दौरान मुझे मौत आ गई, इस जगह पे मुझे मौत आ गई, इस हरकत के ना दौरान मौत आ गई, इस मस्ती के नाम पे मौत आ गई, इस हल्ले गुल्ले में मौत आ गई, इस फन एंड फ्रॉलिक में मौत आ गई। हमारी दोस्त हमारे प्यारे यही कहते हैं, अरे करो ना मौज करो, बार बार थोड़ी होते हैं ऐसे मौके, खुशी के मौके बार बार थोड़ी आते। अरे आज तो फर्स्ट, वो क्या कहते हैं, फर्स्ट ईयर है के, क्या कहते हैं उसको, न्यू ईयर है, अरे मेहंदी है भाई, बेटा है, भाई की शादी, भतीजा, पुप्पो, आओ नाचो कूदो, ये आपके मेरे प्यारे आपको मुझे बुलाएंगे। याद रखिए हदीस में आता है, जिस हाल में जियोगे उसी में मरोगे, और जिस पे मरोगे उसी पे उठाए जाओगे। मैं एक जुमला बोलूंगी बड़े शौर से, हल्का हल्का लिखिएगा, वक्फे वक्फे, दो दफा लिखिए ये जो बोला, तमोतुन्ना इल्ला वअन्तुम मुस्लिम, ये अब इसकी लास्ट डिस्क्रिप्शंस है, यानी मौत ना आए तुम्हें जब तक कि तुम्हें, यानी इस तकवा पे ना हो। ये क्या है कि वक्फे वक्फे से मुस्लिम ना बनना, मुस्तकिल मुसलमान रहो। अफतूमिनूना बिबा दिल किताबी व तकफुरूना बिबा, क्या तुम किताब के बास हिस्से पे तो अमल करते हो और बास को छोड़ देते हो, ये ना हो तुम्हारा हाल। हमारा आज हाल क्या है, इधर मोमिन इधर मुत्तकी उधर फाजिर। अब मैं यहां भी ये पहनू, अब मैं यहां भी ये करूं, अच्छा मैं वेकेशन पे आई हूँ तो अब यहाँ भी नमाज पढ़नी पड़ेगी। देखिए ये जो है ना, वला तमोतुन्ना इल्ला वअन्तुम मुस्लिमून, अल्लाह ने आपका टेस्ट कायम रखना है। आप किसी खाने को जो गर्म हुआ फिर ठंडा करें, फिर उसको गर्म करें, फिर ठंडा करें, पिछले सेशन में भी बता चुकी, उसका सारा टेस्ट खत्म होगा। वहां बताया था जाक तामुल ईमान पे, यहाँ भी लिखिए, आपका मेरा ईमान और इस्लाम कभी गर्म कभी ठंडा, कभी आम 99 की डिग्री से भाग रहे होते हैं नेकियों में। एक उम्रे पे कहाँ हमारी किफायत होती है, हम तो 6-7 करके आते हैं, चलो मस्जिद आयशा उम्रा करके आए, चलो इधर चले ये कर लूँ, कोई एक दो तवाफ, हम तो वहां जाकर पूरा अपनी कह लीजिए मैराथन पूरी कर लें। लेकिन दूसरी तरफ ठंडे, नमाज भी नहीं, काबे की जा काबे के आगे जाकर सजदा करने और तवाफ करने का खौफ शौक, गली की मस्जिद की फिक्र नहीं, करीब की नेकियों को छोड़ के दूर की रोते हैं।
मैं कहती हूँ वो लोग जो हज पे जाने का या उमरे पे जाने का शौक रखते हैं, उन्हें बोलो उठो पहले घर की नमाज तो पढ़ो, अब सामने मस्जिद की तो पढ़ो, चलो आप जरा थोड़ी दूर बड़ी मस्जिद में जाके तो पढ़ो, अल्लाह तुम्हें बुला लेगा अपने घर। तुमने अपना अभी वो बिल्डअप ही नहीं किया, अपना तुमने अपना स्टेमिना ही नहीं बनाया। देखिए वॉक करें तो कितनी को करेंगे, यहाँ से रात को सिस्टर्स को मैं देख रही थी, ये लोग अकेडमी पे जाना था उनको, जो मुश्किल लग रहा था बेचारी मेरी बहनों को, हाँपती कांपती जा रही थी। किसी ने तो कहा है इतनी दूर जाना, मैंने कहा अल्लाह तेरा शुक्र है मैं नॉर्वे का चक्कर लगाई हूँ। मैंने दो तीन चक्कर लगाए, कुछ लोग एहतिकाफ में थे, पहले मैं अपने हस्बैंड के लिए लेने गई, फिर उनको दिया तो वहां उन्होंने कहा अंदर कुछ ब्रदर्स आए हुए और उनके पास खाना भी नहीं है, अपना खाना दे रहे थे, मैंने कहा आप इनको ये आप खाएं मैं उनको ला के देती, इनके खाने में से कुछ उनको दे के ब्रदर्स को, तो मैंने कहा ब्रदर्स हाउ मेनी आर यू, इन्होंने कहा दो, उन्होंने कहा वी आर फाइव। मैं दोबारा गई, अब पांच डब्बे उठा के लाना और वो बॉक्सेस थे शुक्र अल्लाह का, फिर मैं गई, फिर मैंने सिस्टर्स को मैनेजमेंट वाली को बताया कि देर आर सम ब्रदर्स एंड दे डोंट हैव फूड, ओह यस प्लीज टेक इट, फिर वहां से एक बॉक्स खाली कराया क्योंकि लिफाफे नहीं थे, फिर उसमें पांच फूड बॉक्स रखे, उसने कहा टेक टेक सम पिज्जा, एक पिज्जा दी, वहां से उठाकर इधर आई, जो मुझे खुशी उसकी अल्लाह जानता, फिर जो उन्होंने मुझे दुआएं दी, बाद में मैं किचन की तरफ गई तो वो एक तो दूसरे कहते दैट सिस्टर ब्रॉट फूड फॉर अस, क्या बात करते हैं आप देखिए कभी अपनी एक नेकी पे खुश ना हो, ये मैंने बता दिया, अल्लाह मुझे माफ करे, सिर्फ इसलिए कि बड़ी नेकी हो तो करे, छोटी छोटी नेकियां भी करे, कितनी दुआएं बंदा लेता है लोगों की, तो हक्का तुकाती अदा नहीं हो सकता, हमेशा यू शुड बी इन द स्टेट ऑफ इस्लाम। और मैं अपनी तरफ से आपको अपनी समझदारी से जो मुझे थोड़ी समझ आई ना, हक्का तुकाती क्या है, इस काल अल्लाह रब्बू असलम काला असलम तो ले रब्बी लाला, हजरत इब्राहिम ने हक्के तुकाती दे दिया, वेन एवर वट एवर अल्लाह सुब्हान तआला हैज ऑर्डर्ड हिम, नॉट ऑर्डर्ड जस्ट टोल्ड हिम डू इट, ओके आई विल डू इट, कुछ को हुक्म दे दें वो फिर भी करने को उतराते हैं, कुछ मुंह देख रहे आपके होंठ हिले तो वो बात करें, अच्छा ये चेंज करना अभी करके देती हूँ, अच्छा ये मेरे से गलत हो गया, और मैं अपनी रीडिंग टीम को दिल दिल की गहराइयों से दुआएं देती हूँ, मैं 20 दफा भी उनको कहूँ ना कि ये नहीं ऐसा ऐसा नहीं है, जी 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 ये जी जी के सिवा कुछ नहीं, अल्लाह करे उनका यही तकवा कबूल हो जाए, अपनी गलतियों को फौरन एडमिट करना चाहिए, हम और अकड़ते हैं, तो जितना ज्यादा इसको लेंगे उतना फायदा होगा, और जब मौत का नहीं पता कब कहाँ कैसे आएगी, तो जो काम कर रहे होंगे ना उस पर मरेंगे तो मौत आ गई, जानी जिना करता हुआ मरेगा क्यामत के दिन वैसे ही उठेगा, अल्लाह माफ करे, ईमान चला जाता जिना वाले से, रात को क्या देख कर सोए, अगर रूह चली गई तो किधर उठेंगे, अपने लिबास का ख्याल करते हुए सोइए, पता नहीं आपने उठना है कि किसी और ने आपको उठाना है आके, और शहीद उठेगा तो उसके जिस्म से खून ताजा खून टपक रहा होगा, तो हमेशा खात्मा बिल खैर की दुआ किया करें कि अल्लाह खात्मे सू से बचा, देखिए कि मौत का एक गैर मरई डोर है, गैर मरई पता किसको कहते हैं, अनविजिबल मौत तेजा, यानी आप इसको ऐसे कह सकते हैं कि कई दफा आजकल ऐसी चीजें शुरू हो गई हैं वर्चुअल रियलिटी में, चीज है नहीं आपको लग रहा है, अब वहां है नहीं वो वहां दिखती है, बिल्कुल इसी तरह कई जगह से कुछ चीजें होती है ना उसको छुपा देते हैं, ये एक नई टेक्नोलॉजी है अब चोरों को पकड़ इन चीजों के जरिए और बहुत कुछ है, तो मौत का दरवाजा इनविजिबल है, किसी वक्त भी आप उसमें दाखिल हो जाएंगे, कभी आपने अपनी फैमिली में या अपनी कम्युनिटी में इस माशरे में सुना अचानक इंतकाल हो गया, खड़े खड़े इंतकाल हो गया, बैठे थे ये हुआ खड़े थे ये हुआ, अभी दो तीन पिछले हफ्ते में हमारे अपने स्कूल में मस्जिद की तामीर के दौरान एक मजदूर का इंतकाल हुआ ना, पता था नहीं पता था, तो पता नहीं मैं और आप कब उस मौत के दरवाजे के अंदर से गुजर जाएंगे जिधर फिर वापसी नहीं है, नो रिटर्न वन वे ओनली, तो तमुबला तमोतुन्ना को दिमाग में रखें तो फिर इसके ऊपर गौर कीजिएगा, तो ये थी हमारी आज की पहली मेन आयत जिसमें अल्लाह ताला ने आपको मुझे बता दिया कि एक मोमिन की जिंदगी गुजारने की कैफियत क्या हो, हर वक्त सोचिए हर लम्हे सोचिए, अभी एंड पे आपसे शेयरिंग लेती हूँ, अगर अभी चाहें 1 मिनट दो कर लें क्योंकि अगली बात फिर और पलट रही है, क्या समझ आया, एक लफ्ज़ या एक जुमला बोलिए कुछ लोग जी, इधर से फैसल
आप कुछ क्या समझ आया? मुझे अपने लिए जो समझ आया वो ये कि कॉन्शियस माइंडसेट में एक बैक ऑफ द माइंड जो कहते हैं ना कि सबकॉन्शियस माइंड तकवा हैज टू बी देयर। लेकिन आप यहां से चले कोने तक ही जाते हैं तो एक ही स्टेप बस केयरफुली रखते हैं कि गिरू ना, मेरे पाँव के नीचे कोई चीज ना आ जाए, मेरा पाँव ना मुड़े। क्या आप हर स्टेप पे केयरफुल नहीं होते? हल्की सी जुम्बश आपको गिरा नहीं देती? तकवा भी यही है। ये थी सहाबा को फीलिंग जिसकी वजह से रो रो के सोते थे जी। कौन और बताना चाहता है? खुद से जो कहते हैं वो ज्यादा सोचे होते हैं जी आप। कि अल्लाह को हर काम और हर वक्त याद रखे। शाबाश। यानी ये नहीं कि अपनी मर्जी के वक्त पे, हर वक्त हर काम पे जी आप। मुझे खुशी हो रही है कि मेरे पास नए फेसेस हैं। माशाल्लाह आप बच्चों की माए हैं। माशाल्लाह अल्लाह आपके बच्चों को मुत्तकीन का इमाम बनाए जी। आप कुछ कहिए। अल्लाह की हर नेमत को याद रखे। हर नेमत को याद रखें। हम कौन सी याद रखते हैं? वो कोई एक आधी जो हमें अच्छी लगती है जी। ना दिए जी आप। पर आप पता नहीं कर सकते हक तो ये है कि हक जी। अदा ना हुआ जी। आप, आपका नाम हमें याद करने की रिफ्लेक्शन स्टेट फ्री है जी। फ्री है जी। हर वक्त आपने करनी है, अपना मुहासबा हर वक्त करनी मुहासिबा, मुराकिबा जी। जी आप फरज। है। जो मलामत के बारे में ऑनलाइन वाले भी जुबान लिखें प्लीज। हाँ जुबान छोटी और दिल बड़ा। जी, जुबान की बात। ये जब मैंने पढ़ा हुआ कॉल तो मैं काम की रह गई। हमारे कितने बड़े बड़े नेकियों वाले माकाम सिर्फ हमारी जुबान की वजह से डिलीट है। जुबान लिख लें अपना नाम, बोल दो। जुबान इज डिलीट बटन ऑफ आवर गुड डीड्स। एक गलत क्लिक आपको ले जाता जी। इधर से आप जी। आप शायसा। वक्फे से मुस्लिम नहीं बनता है, बहुत कम होता है। हर वक्त का मुस्लिम, वक्फे वक्फे से नहीं जी। आप जिस हाल में जीऊंगी उसी में मौत आएगी। अगर मैं सोच रही हूँ कि यहाँ कुछ नहीं करूंगी और वहां सब बेहतरी होगी तो फिर मैं अपने आप को जो है वो मतलब जी बिल्कुल सही कहा। नियत की इसलाह करनी है हर वक्त, ये एहसास हो कि अल्लाह देख रहा है। जिबान की हिफाजत करनी है। अल्हम्दुलिल्लाह इसका तो ये कि आपने मेन जो मैसेज था वो पा लिया है, और आपको यानी अल्लाह ताला ने इसका शरह सदर दिया है। अब चलते हैं नेक्स्ट आयत पे। अभी तक हमने कितनी कर ली आउट ऑफ 89? 4 की, 3 पिछले सेशन में थी, आज एक हुई। अब सेकंड आयत इसका टॉपिक है सच्चाई और इंसाफ पे कायम रहो। सूरत मायदा 8। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू कव्वामीन लिल्लाहि शुहदाअ बिल्क़िस्त वला यजरिमन्नकुम शनआनु कौमिन अला अल्ला तअदिलू। अब आगे से टॉपिक बदल रहा है, यानी हमारे टॉपिक से मुतल्लिक आयत का एंड है। या ए दिलू हुआ अक़रबु लित्तक़्वा वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तअमलून। ऐ ईमान लाने वालो अल्लाह की खातिर सच्चाई पर कायम रहो। सच्चाई पर कायम रहो पहली बात लिख ले, और इंसाफ की गवाही देने वाले बनो ये सेकंड अल्लाह ताला का हुक्म। तीसरा, किसी गिरोह की दुश्मनी तुम्हें इतना ना भड़का दे, यानी इम्फेसाइज कर दे या तुम्हें गरम कर दे कि इंसाफ से फिर जाओ। अदल करो, ये खुदा तरसी से ज्यादा करीब है। अल्लाह से डरते रहो, बेशक तुम जो कुछ करते हो अल्लाह इसे पूरी तरह जानता है। आपके रब को कितना आपका ख्याल है। आपको अपने बच्चों को खूबसूरत बनाने का, सजाने का, संवारने का जो क्या शौक होगा कि वो ऐसे बोले, वो अच्छे बच्चे बने, उनका करेक्टर ऐसा हो, जितना आपके रब को आपका अच्छा किरदार पसंद है। देखिए, मुस्लिम इज अ गुड करेक्टर, अखलाक। अल्लाह ताला ने इसमें हमें कितनी खूबसूरत बातें की हैं। इन सब को सामने रखेंगे तो नंबर एक सच्चाई पे कायम रहिए। आपकी जिंदगी में कई मौके ऐसे आएंगे कि आप सच्चाई छोड़ने के ऊपर मजबूर किए जाएंगे। आप कहेंगे नहीं, हक दीजिए घर के मामले। सास बहू की लड़ाई में किसका कसूर है? एक मर्द है, एक तरफ बीवी है, दूसरी तरफ उसकी माँ है। मामले में देखे कसूर माँ का है या बीवी का? ये बीवी ज्यादा सर पे चढ़ी हुई है या माँ का कुछ कुछ मामला है? बस इंसाफ कीजिए। आपने देखा कोई किसी का हक मारा, सच्ची गवाही दीजिए। पूरे दिन इस्लाम की तालीमात पर अमल करने की तलकीन है सिर्फ इस एक बात पे। हर हाल में हर वक्त इंसाफ करते रहो, और खास तौर पे जो हमारे पास आयता है वत्तकुल्लाह, तकवा इख्तियार करो जो तमाम नेकियों की जड़ और बुनियाद है, और अल्लाह तुम्हारे सारे अमाल से बाखबर है।
तो इस एक आयत में आपको पांच चीजें मिली। अगली आयत पे चलते हैं, आयत अल्लाह की नेमत याद करो। अभी आपको बताया ना हक्का तकवा क्या है, कि उसकी नेमतों को याद रखा जाए, ना शुक्री ना की जाए। तो सूरत मायदा की आयत नंबर 11, या अय्युहल्लज़ीना आमनु उज़्कुरू नेमतल्लाहि अलैकुम इज़ हम्मा कौमुन अय्यबसुतु इलैकुम अय्दियहुम फकफ्फ अय्दियहुम अन्कुम वत्तकुल्लाह वअलल्लाहि फलयतवक्कलिल मोमिनून। ऐ ईमान वालो, अपने ऊपर अल्लाह के एहसानात को याद करो। एक नेमत की बात है, जब एक गिरोह ने इरादा किया कि वो तुम पर हाथ बढ़ाएंगे, तो अल्लाह ने इनके हाथ तुमसे रोक दिए। हर हाल में अल्लाह से डरो, और ईमान वालों को अल्लाह ही पर भरोसा रखना चाहिए। अब देखें आप, हर आयत का एक सिनेरियो होता है, एक कॉन्टेक्स्ट है। ये मुसलमानों के साथ कुछ ऐसे मामला थे कि दुश्मनों के साथ मामला करना सिखाया गया, यानी मुसलमानों को दुश्मनों की जद से बचाना, ये अल्लाह का फजल और एहसान है, इस आयत से पता चलता है। अल्लाह ताला ने यहूद और कुफार की वो कोशिशें जो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शहीद करने के लिए, यानी कत्ल के लिए मंसूबे बनाए थे, उनको नाकाम करने का इस आयत में तذکرہ किया, और कुरैश और दूसरे काफिर कबाइल पर मुसलमानों को फतह दी। मुसलमानों को इसमें पैगाम क्या दिया गया कि तुम तकवा इख्तियार करो, इसी में कामयाबी है। फेथ इन एक्शन पूरा महीना पढ़ के आए हैं। गजा में अल्लाह की मदद हो, बॉस्निया के मुसलमानों की मदद हो, यमन में हो, पूरी दुनिया में हो, आपका मेरा व्हाट इज माई एंड योर इनपुट इन दैट, वो एड, वो पैसे, वो कपड़े, वो भी है, बट आज आप और मैं एक नियत करें, मैं अपना फलां गुना छोड़ती हूँ। ए अल्लाह, मेरे इस गुना के छोड़ने को अहले गजा के हक में नुसरत का जरिया बना दे, तू उनकी मदद कर। मैं ये नेकी करती हूँ ताकि तू उनको फायदा दे। ये तो बड़ी लंबी बातें हैं, और इसमें बता दिया कि मुसलमानों को और ईमान वालों को हर हाल में अल्लाह ताला पे भरोसा रखना चाहिए। तो जितना ज्यादा आप और मैं अपने ऊपर नजरें रखते जाएंगे, आपको और मुझे ये बातें समझ आती जाएंगी। क्या सीखा, यानी इस आयत का खुलासा और समअप क्या निकला, कि तुम अल्लाह की नेमतों की कदर करो, और सबसे बड़ी नेमत तो मेरे आपके पास इस्लाम की नेमत है। क्या होता अगर हम मुसलमान ना होते, अपने ऊपर लेकर सोचिए। और इसमें ये भी सिखाया गया कि दुश्मनी में हद से ना बढ़ो। हम तो आपस में कहते हैं ईंट का जवाब पत्थर से, टिट फॉर टैट, ना ऐसा नहीं करो। आप देखिए, तकवा आपको अल्लाह के मामले में भी दिखेगा, बंदों के मामले में दिखेगा, दोस्त तो दोस्त, दुश्मनों के बीच में भी तकवा का दामन नहीं छोड़ना। कोई अच्छा नहीं लगता तो उसकी अच्छी बात भी बुरी है, किसी से कोई पर्सनल ग्रज है तो उसको दीन के नाम पे लाकर पेश कर दिया जाए, ना। मुत्तकी वो होता है जो अल्लाह से भी राजी, अल्लाह के साथ भी इसके मामले अच्छे और बंदों के साथ अच्छे। और आप अभी देखेंगे तकवा क्या है, गिरगिट की तरह रंग बदल रहा है। सूरत निसा की पहली आयत में, जिसमें चूंकि वो या अय्युहल्लज़ीना आमनू नहीं ना, वो इस सीरीज में नहीं आ रही, वो उसमें लाऊंगी इंशाल्लाह। या अय्युहन्नास में अल्लाह ने जिंदगी दी, दो तकवों की बात है। आपके खुतबा निकाह के मौके पर जो आयत पढ़ी गई थी ना, उसमें दो तकवे थे, एक अल्लाह के साथ और एक बंदों के साथ। तो जितना ईमान पुख्ता होगा उतना अल्लाह आपको फायदा देगा, आप उस पे लेंगे। तो अल्लाह की नेमतों की कदर करवाने के साथ साथ अब अगले पे चलते हैं, आयत नंबर 7 पे हम आ गए, और वो क्या है कि अल्लाह की जनाब में कुर्ब का रास्ता हासिल करो। तकवा क्या है कि आप अल्लाह ताला का कुर्ब लेना चाहें। मायदा 35, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकू, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीला वजाहिदू फी सबीलिही लअल्लकुम तुफ्लिहून। आई विश आप इसकी तफसीर सुन लें, मोर देन 2 आवर्स की इसकी कम से कम तफसीर होगी। तकवा क्या है, ऐ ईमान लाने वालों, अल्लाह से डरो और इस तक पहुंचने का जरिया हासिल करो, और इसकी राह में जिद्दोजहद करो, उम्मीद है कि तुम्हें कामयाबी हासिल हो। तो कामयाबी की कितनी राहें अल्लाह ने हमारे लिए खोल दी तकवा के जरिए। अल्लाह सुबहान तआला हमारे लिए खैर के दरवाजे खोल देता है, हम बेहतरीन तरीके से अपने आप को आगे से आगे ले जा सकते हैं। जितना ज्यादा आप और मैं इसकी कोशिश करते जाएंगे, उतना अल्लाह ताला आपके मेरे लिए रास्ते आसान करता जाएगा। तो लिखिए,
आपने मैंने अल्लाह का कुर्ब पाना है। किस तरीके से? सबसे पहले क्या है कि अल्लाह के अहकामात की पाबंदी करनी है और उनकी खिलाफ वर्जी के बुरे नतीजे से डरना, ये तकवा। फिर यहाँ लफ्ज़ वसीला आया, वसला से कुर्ब और तकर्रुब को वसीला कहते हैं। ऐसे अमल करो कि अल्लाह का कुर्ब हासिल हो जाए, और वसीला जन्नत का वो बुलंद तरीन दर्जा भी है जो अर्श के करीब है। और किसको मिलेगा आपको बताएं? हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। फिर अल्लाह की राह में जिहाद का हुक्म, और यहाँ जिहाद अपने वसी मानों में आया। हर किस्म का जिहाद शुरू करें और आखिर तक, मसलन जिहाद बिन नफ्स से शुरू करते हैं जी, फिर जिहाद बिल कलम, फिर जिहाद बिल माल, और फिर जिहाद बिल सही। ये सारे स्टेप्स हैं जिसके ऊपर जन्नत है। जन्नत के आप चार दरवाजे स्टेप्स लिख लीजिए। पहले जिहाद बिन नफ्स, अपने आप से लड़िए, पहले खुद को अल्लाह का बंदा बनाएं, फिर जिहाद बिल कलम इल्म लीजिए, नफामंद इल्म लें, फिर जिहाद बिल माल अल्लाह के रस्तों में माल लगाइए, जो कोशिशें कुरान को फैलाने की, इस्लाम को फैलाने की, मजलूमों की मदद करने की है, हथियार ले लीजिए, लोगों को दिख दें, और फिर जब मौका आए तो फिर तलवार भी पकड़िए। तो अल्लाह का कुर्ब हासिल करने का तरीका उसकी राह में जिहाद और मुजाहिदा। ये जो शहीद होकर भी नहीं रोते ना, उनको एनेस्थीजिया है, वो इस खुशी में होते हैं कि अल्लाह हमारे से ये कबूल तो कर ले। बच्चा बच्चा वहां ये कहता है, मैं कब शहीद होऊंगा, वो कब शहीद होगा। एक बच्चे ने कहा, यू नो माई फैमिली दे हैव 80 शुहादा। और एक बच्चा माँ से कहते, माम मैं कब शहीद होऊंगा। मैं ऐसी हूँ तो बच्चे भी फिर ऐसे ही होते हैं। चलिए आगे चलते हैं। अगली आयत है, उसका टॉपिक है खुदा तरसी इख्तियार करो, यानी अल्लाह से डरो। आयत नंबर 29 सूरत अनफाल। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तत्तकुल्लाह यजअल्लकुम फुरकाना फुरकाना वयुकफ्फिर अन्कुम सय्यिआतिकुम वयग़फिर लकुम वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम। ऐ ईमान वालों, अगर तुम अल्लाह से डरोगे तो वो तुम्हें बसीरत अता करेगा। इनसाइट कहते हैं बसीरत को, अंदर की आंख खुल जाती है। तुमसे तुम्हारी बुराइयां दूर करेगा और वो तुम्हें बख्श देगा, और अल्लाह बड़े फजलो करम वाला है। अल्लाह आपको मुझे ये दे दे। अल्लाह ताला का अहले ईमान से वादा है कि तकवा इख्तियार करने वालों को अल्लाह ताला कई इनामात देगा। कौन से? देखिएगा जरा तकवा के समरात इस आयत की रोशनी में। अल्लाह मुत्तकी के दिल में बसीरत और फरासत यानी इनसाइट और जीनियसनेस, यानी मोमिन इज अ जीनियस पर्सन, फरासत, उसको मामले समझ आते हैं, उसको लोग पढ़ने आ जाते हैं, वो लोगों के अंदर की बात को जानते, जो मर्जी लोग ऊपर से बात करें उसको उनका अंदर दिखने लगता है। फिर गुनाहों की माफी का समर है इधर, आखिरत में मगफरत और निजात का वादा है, और आखिर में जन्नत। अल्लाह आपको मुझे अता करे। आगे चलते हैं नेक्स्ट आयत, उसका टॉपिक है अल्लाह का तकवा इख्तियार करो। आयत नंबर 9 तरतीब के साथ चलते जाएं, और सूरत है तौबा 119, आखिरी आयतों में से। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तकुल्लाह वकूनू मअस्सादिकीन। ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरो और सच्चे लोगों के साथ रहो। तो सवाल यह है कि तकवा क्या है? ईमान की ऐसी कैफियत जिसके तहत कोई शख्स अल्लाह और रसूल की मुकम्मल इतात करता है, हुक्म की बजावरी करता है और मुनकिरात से रुक जाता है, यानी डूज एंड डोंट्स पे अमल करता है, और हर हाल में नेकी करता है और बुराई से रुकता है, खुशी के नाम पे गुनाहों को हलाल नहीं करता, और इसी तरह से नेकियों से पीछे नहीं रहता। फिर इसी तरह से इस आयत में सच्चे लोगों की सुहबत इख्तियार करने का हुक्म है, ताकि अच्छे लोगों की जब सोहबत इख्तियार करेंगे तो हर मामले में अल्लाह ताला से वफादारी होगी, उसकी खुशी को पाने के लिए कोशिशें करेंगे, ताकि नियतों में इखलास और बातों में सच्चाई हो।
अल्लाह के नबी की एक बड़ी प्यारी रिवायत है, इस पे सही मुस्लिम में 6639, अलैकुम बिस्सिद्क़, सच बोलो क्योंकि सच नेकी की तरफ ले जाता है और नेकी जन्नत तक ले जाती है। आदमी सच बोलता है और सच बोलने की कोशिश में रहता है, यहाँ तक कि वो अल्लाह के यहाँ सिद्दीक लिखा जाता है। चलिए नेक्स्ट आयत नंबर 10, इसका थीम क्या है? अल्लाह को कसरत से याद करो। या अय्युहल्लज़ीना मनुस्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा। आयत 41 सूरत अल अहज़ाब, ऐ ईमान वालो अल्लाह को बहुत याद करो। फिर आगे अगली आयतों में कुछ और अहकामात भी हैं। क्या पता चला? अहले ईमान को हर वक्त कसरत से अल्लाह को याद करने का हुक्म दिया जा रहा है। फरिश्ते अहले ईमान के लिए इस्तिग़फ़ार करते हैं और दुआ खैर भी करते हैं। इस दुआ का मकसद क्या है? कि अहले ईमान को गुनाहों के अंधेरों से निकाल कर नेकी की रोशनी में लाया जाए और फिर अल्लाह ताला की तरफ से अहले जन्नत को सलाम, सलामुन कौलम रब रहीम, सूरह यासिन 58 में आता है। सोचिए जरा, अल्लाह ताला आपको सलाम भेजे, कैसा लगेगा आपको? फिर फरिश्तों को अहले जन्नत को सलाम मिलेगा, सूरत रात 23:24, वल मलाइका तो यदखुलूना अलैहिम मिन कुल्ली बाब, हर दरवाजे से फरिश्ते आएंगे और उनसे क्या कहेंगे? सलामुन अलैकुम, तुम्हें सलाम हो। क्यों, ये क्यों मुझे मिला सलाम? बिमा सबर तुम, तुमने सबर भी तो बहुत किया ना। देखिए तकवा सबर से आता है। आपको अल्लाह की रजा के काम करने आसान नहीं है आज के दौर में, गुनाह से रुकना आसान नहीं, तो सबर वो नहीं होता जो बीमारियां दुखों पे किया जाता है, वो तो एक किस्म है। चार बड़ी किस्मों में दो ये हैं, अमर बिल मारूफ करने पे सबर, नहीं अनिल मुनकर पे सबर। अब कितना अच्छा है ठिकाना आखरत का। और आखिरी आयतों में से एक आयत, अल्लाह से डरो और ठीक ठीक बात करो, 11 नंबर आयत है सूरत अहज़ाब की, आयत 70-71, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ीना आज़ौ मूसा। फिर अगली आयत में आता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तकुल्लाह वकूलू कौलन सदीदा, युस्लिह लकुम आमालकुम व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युती अल्लाह व रसूलहू फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़ान अज़ीमा। अपने दिल पे लें इस आयत को। ऐ ईमान वालो, आप अपने आप को कह ईमान वाली, अल्लाह से डर और दुरुस्त बात करो, सीधी बात करो, टेढ़ी मेढ़ी हैंकी पैंकी 2+2 क्या नहीं, सीधी बात करो। अल्लाह तुम्हारे अमाल सुधारेगा और तुम्हारे गुनाह बख्श देगा, और जिसने अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की उसने बड़ी कामयाबी हासिल की। क्या पता चला? तकवा यह है कि इंसान के दिल में अल्लाह का इतना खौफ पैदा हो कि वो सिर्फ अल्लाह की इताअत करे, उसकी नाफरमानी से बचे, नेकियों की तरफ बढ़े और बुराई से रुके, और अल्लाह के अहकामात का इल्म हासिल करे, फिर उनकी पाबंदी भी करे, पर हर हाल में अल्लाह की बंदगी करे और शैतान की पैरवी ना करे। क्या मिलेगा आपको मुझे इससे? अल्लाह आपके अमाल की सलाह कर देगा, नेकियां करने वाले और बुराई से बचने वाले आप बन जाएंगे, और फिर आखिरत में अल्लाह ताला आपके गुनाह भी बख्शेगा और आपको जन्नत भी देगा। और आखिरी आयत आज के सेशन की, 12 नंबर सूरत हदीद 28, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह व आमिनु बिरसूलिही युतिकुम किफ्लैनि मिन रहमतिही व यजअल लकुम नूरन तमशून बिही व यग़फिर लकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरो और इसके रसूल पर ईमान लाओ, अल्लाह तुम्हें अपने फजल से दोहरा अजर देगा, डबल डिलाइट, बाय वन गेट वन फ्री, और तुम्हें ऐसा नूर अता करेगा जो तुम्हारी रहनुमाई करता रहेगा। अल्लाह तुम्हें बख्श देगा और अल्लाह ताला बख्शने वाला मेहरबान है। क्या पता चला? इन आयात में हजरत ईसा पर ईमान रखने वालों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने के लिए कहा जा रहा है। दो नबियों को मानने पर दोहरा अजर मिलेगा, और आम खिताब अहले ईमान से कि नबी सल्लम पर पूरे इखलास से ईमान लाएं, साबित कदम रहें, तो उनकी हर नेकी का अजर दुगना होगा। अल्लाह करे मैं और आप उसी में से हों। इस ईमान के नतीजे में क्या मिलेगा? नूरे बसीरत,
जो कदम कदम पर आपकी रहनुमाई करेगा। अंधेरी रात में किसी रोड पे जा रहे हो तो आपको टॉर्च की जरूरत है ना, मुस्तकिल रोशनी की जरूरत है, क्योंकि जिस वक्त फ्लक्चुएट हुई लाइट उसी वक्त वो कदम नीचे गया और खाई में गिर जाएंगे। तो आखिरत में नूर अता होगा जिसकी रोशनी मैदाने महशर से लेकर जन्नत तक जाएगी, सर्च लाइट बन जाएगा ये तकवा। और फिर अल्लाह आपके गुनाहों को माफ करके आपको जन्नत में दाखिल करेगा। मैं अपनी फीलिंग दे देती हूँ, मुझे लगा कि आज यहाँ से मेरी बात शुरू हुई और जन्नत तक मुझे तकवा पहुँचा के आएगा, दैट इज तकवा। हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ, लेकिन चलिए कुछ कोशिश तो हुई इस वक्त के साथ। अब आपकी बारी है। सुबहाना रब्बी का रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकुमुल्लाह खैर। माइक